statement was given not once but twice, but then he has categorically lambasted his own statements within the Bihar State Legislature campus, and he addressing media. First of all, he apologized for the comments he actually made, but and then he went inside the house, and during the proceedings he technically said that he repents, he lambasts what exactly he said, but then the BJP and the opposition is not willing to relent, apparently, Pooja, and they are demanding anything not less than short of his own resignation. So this is what has actually marred the entire proceedings of Bihar State Legislature today. And interesting to note here is the fact that despite tendering an unconditional apology, the Chief Minister of Bihar continues to stay at the crosshairs. Pooja. Me, Aditya, because what the Chief Minister said yesterday, remember, he was talking about pollution control and how empowered women can stop it. But the way he said it and what he explained was, many have called it cringeworthy, many have said outrageous, and that's not what an elected leader, a politician of the stature and experience of Nitish Kumar, should have been doing, and in the floor of the House, not at some random occasion. A Bihar Chief Minister then landed himself in a controversy. So first, let's go across to what is happening right away on the ground. This is when he arrived. Women MLAs of course, other parties, including BJP in opposition, were quick and ready with their placards and posters outraging. This was a consequence of the comments that Chief Minister had made. What had happened? Nitish Kumar decided to finally said, if I've hurt anyone's sentiments for what I've said, I apologize and I should not have made those comments. He also said he's ready to take back his words. This came 24 hours after his speech that was recorded in the assembly, where the remarks and the gestures did seem and sound very inappropriate for an elected leader and a chief minister to be speaking like that in the state assembly. While addressing the legislators, that included, remember, some women leaders as well who were sitting in the state assembly, Kumar went on to explain how women education contributes to population control. So the issue sounds fine. However, the manner in which he started to give explicit graphic description of how women can protect themselves from getting pregnant is what led to the outrage. Deputy Chief Minister Tejaswi Yadav, who's of course an alliance in Bihar, has insisted that the statement should be taken as sex education and should not be misquoted. अगर मेरी किसी बात को लेकर के तकलीफ हुई है तो मैं अपनी बात को वापस करता हूं और मैं अपनी निंदा करता हूं, मैं दुख प्रकट करता हूं कि मेरे किसी एक शब्द के चलते अगर किसी को तकलीफ हुई है तो हम आपने कहा मुख्यमंत्री शर्म करें, मैं न सिर्फ शर्म कर रहा हूं, मैं इसके लिए दुख प्रकट कर रहा हूं और अपने सारी चीजों को वापस लेता हूं और मैं महिलाओं के पक्ष में है. So here's now what Nitish Kumar had said that led to this full-blown political showdown. पूरी चीज न है तो जो हम लोगों ने कहा कि अगर पढ़ लेगी लड़की और वो जब शादी होगा लड़का लड़की में तो जो पुरुष है वो तो रोज रात में जो सदिया होता है उसके साथ करता है ना, तो उसी में और पैदा हो जाता है. और लड़की पढ़ लेती है तो हमको मालूम था कि वो करेगा ठीक है,
लेकिन अंतिम में भीतर मत घुसाओ, उसको बाहर कर दो। करता तो है तो उसी में आप समझ लीजिए। इसलिए अब सबको अगर पढ़वाएंगे तभी ना इसका होगा। अगर लड़की पढ़ जाएगी तो जानते हैं लड़का और लड़की का जो होता है शादी, तो लड़कवा तो रोज लड़किया के साथ रतवा में सुत्ता है। अब उसी समय लड़की जो है कहती है कि ठीक है रात में करो, लेकिन अपना जो तुम, अरे सुनिए तो यही करके सुना, लड़की सब अब सबको समझा रही है, जरा जान लीजिए, लड़की सब सबको समझाती है कि अपने पति को चले ठीक है बैठिए ना फिर। अरे हम सबको याद के लिए करा रहे हैं कि इसी का देखिए ना, अब कितना बढ़िया हो गया। अब जानते हैं लास्ट ईयर ही हो गया था, अब 4.3 से घटते घटते 2.9, और हम लोग तो इसी चक्कर में है कि 2 पर आ जाएगा तो सीधे सीधे और ना नीचे जाएगा। तो आप समझ लीजिए कि इसी बात आप 6 साल की उम्र तक की संख्या तक कितना खुशी की बात हो रही है। And know that we had to, of course, blur and mute some of the words. And you must have heard in the background someone saying, you're a chief minister, do not talk like that, do not use those words. He didn't seem to care. And amid all of this, imagine being a woman MLA sitting there in that assembly. And clearly there was a lot of anger that came out from the women MLAs and leaders. Here's what women MPs otherwise and MLAs have said. एक मुख्यमंत्री के पद पर हैं, सब ये बात बोलते हैं, शब्द का प्रयोग करते हैं, तो सठिया गया ना उनका दिमाग, मुख्यमंत्री रहने लायक नहीं है। जैसे ही उन्होंने बोलना शुरू किया पूरा हाउस हतप्रभ हो गया, और अध्यक्ष जी ने मेरे ऑब्जेक्ट करने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि माननीय मुख्यमंत्री जी इस तरह की भाषा का इस्तेमाल और शब्दों का इस्तेमाल आप न करें इस सदन में, चूंकि आप हमारे अभिभावक हैं। बोले बैठो बैठो बता रहे हैं, बैठिए बता रहे हैं हम। किसको बोल रहे थे? सम्राट जी को। अच्छा। और बोलते हुए उसके बाद मैं उनके शुरुआती शब्द को सुनी, उसके बाद मैं बाहर आ गई। उम्र का ख्याल है, उम्र जब बढ़ता है तो कुछ कुछ होते रहता है। ये तो उम्र का ख्याल है, उम्र सलट गया है, उम्र नहीं है, अब इनका इस्तीफा दे देना चाहिए। वो जिस बात को कह रहे थे उसको और मर्यादित तरीके से कहा जा सकता था, लेकिन महिलाओं से संबंधित वो संवेदनहीन व्यक्ति है, महिलाओं के प्रति उनके नजर में कोई सम्मान नहीं है। आप बराबरी की बात करती हैं तो हर तरह के माहौल को, हर तरह की बातों को फेस करना पड़ता है, लेकिन व्यक्तिगत रूप से मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब आप संवैधानिक पद पे बैठे हुए हैं, आप किसी राज्य या देश के मुखिया हैं, तो बहुत सी बातों को सब लोग जानता है, उसके बावजूद भी उसको बोलना समाज में अच्छा नहीं माना जाता है। कुछ बातों से परहेज करना जरूरी है, और जिस तरीके से माननीय मुख्यमंत्री जी महिलाओं को मान सम्मान देते हैं, उनके विकास की बात करते हैं, वैसी परिस्थिति में सदन में खड़ा होकर के इस तरह का बात बोलना कहीं से उचित नहीं है। हर नेता को महिलाओं के लिए सम्मान से बोलना चाहिए, सम्मानित भाषा का प्रयोग करना चाहिए। बहुत ही गंभीर नेता हैं और मुझे लगता है वो खुद भी समझ रहे होंगे कि इस तरह की भाषा महिलाओं को दुखी करती है, हमारा मनोबल तोड़ती है। तो मुझे आशा है कि आगे से ऐसी भाषा का प्रयोग वो न करेंगे। महिलाएं समझती हैं, उनको अच्छी भाषा में भी और अपनी बात को एक सुसंस्कृत भाषा में भी किया जा सकता है। So there has been now a demand for action against Nitish Kumar. National Commission for Women has also stated that he needs to apologize, which he has now said, but more action should be taken. For now, there has been mentioned that the speaker must expunge the remarks at the earliest. That means it should not go in the written mentions of what Nitish Kumar had said. CW, on behalf of every woman of the country, is deeply concerned that the way he spoke was like a C-grade movie dialogue in the assembly, in front of women in the assembly, in front of everyone. And the worst was men sitting behind, they were also laughing. Speaker ne abhi tak expunge nahi kiye hain unke, aur aaj bhi wo media mein dikhaye ja rahe hain, baar baar repeat ho rahe hain unke dialogues. केवल माफी मांगना एक उसका उपाय नहीं है, स्पीकर को, बिहार असेंबली स्पीकर को उनके अगेंस्ट एक स्टेप लेना चाहिए,
एक्सपंज करने चाहिए उनके डायलॉग। एक कौरवों ने जब द्रौपदी को भरी सभा में एक बार बेइज्जत किया था तो उसका क्या रिजल्ट था, वो एक पहला कदम था उनकी पूरी की पूरी कौरवों की जो सत्ता थी वो खत्म होने का। तो मुझे लगता है ये बिहार में पहला एक स्टेप है जो जिस तरह का उन्होंने ये गंदी अभद्र स्टेटमेंट दी है असेंबली में, उनका भी नाश निश्चित है। And now from Bihar, the protests have touched Delhi as well, because BJP, of course, has been quick to jump in. They've found this controversy on the platter. BJP protest currently at Bihar Bhavan in Delhi. And these are Delhi BJP women wing who are protesting and organizing this agitation. Let's go across to that. Ram Kinkar Singh is there on the location. Ram, what is the situation like? How many women are there? Are they all from BJP women wing? Or kis tarah ki sloganeering wahan par ho rahi hai Delhi mein, Bihar Bhavan ke bahar? Pooja, hundreds of the women are here and they are protesting against the remark which is given by the Bihar CM Nitish Kumar. Right now you can see straight from the visuals how they are protesting and they are demanding the... Bring us these visuals. These are BJP leaders. Meanwhile, Nitish Kumar is speaking in the State Assembly again. Listen in. इसीलिए अगर कोई एक शब्द मैं उसको वापस करता हूँ और मैं दुख प्रकट करता हूँ और कोई भी हमारी निंदा किया है मैं उसका अभिनंदन करता हूँ, इसलिए हम उसके उसकी शिकायत नहीं कर रहे, लेकिन बाकी सब लोगों की राय से अब राज्य के हित में इतना काम होगा और हमने जो भी निर्णय लिया है अभी सबको कोई मतलब नहीं है। हो गया, ये सबको क्या मतलब है? मतलब समझिए, सात पार्टियों, नौ पार्टियों ने मिलकर के तय किया है। हो गया सर। और ये नहीं थे, सब मिलकर के ने तय किए हैं और जो कुछ भी हो रहा इसलिए उसमें कोई दिक्कत नहीं, तो यही हो गया, हमने कह दिया, तो इसीलिए मैं अपनी बात है। जो माननीय सदस्यगण कह रहे हैं अगर कोई असंसदीय बात, सदन में दो ही चीज होती है, संसदीय और असंसदीय। आपको अधिकार है, आप प्रोसीडिंग देख लीजिएगा, अगर कोई असंसदीय बात होगी आप निकाल दीजिए, सरकार को कोई एतराज नहीं। सदन की कार्यवाही 1 बजे अपराह्न तक स्थगित की जाती है। The statement that we heard from Nitish Kumar, that I take those words back. He had said earlier, if I've heard the sentiments of anyone, then I take back those words. This, remember, has come after a massive outrage. And what an opportunity missed, really. What an important issue of population control, of empowerment of women. And this is how the Chief Minister decided to put forth in the floor of the House. From Bihar, protests have broken out by the BJP in Delhi too. BJP women wing are protesting. Ram Kinkar continues to be with us. Ram, ye jo maafi mang liye, unhone apology kahi aur bola apne hum words wapis lete, kya uska kuch effect Delhi mein dikh raha hai, jahan pe Bharatiya Janata Party protest kar rahe hai, ya wo escalate karenge? Will they continue to protest in the national capital outside Bihar Bhavan? Go ahead, Ram. Pooja, despite apology of the CM, they are demanding his resignation. आप लोग, उन्होंने माफी तो मांग ली है, आप लोग प्रोटेस्ट फिर क्यों कर रहे हैं? माफी मांगने से आप मर्डर कर दो और सॉरी बोल दो, कितनी गलत बात। बंद कमरे की बातें उन्होंने बाहर निकाली, ये कोई उनकी एक सीएम के मुंह से कितनी उनकी माफी मांगने का तो ये नया तरीका थोड़ी ना है। वो हमेशा गलतियां करते हैं और माफी मांगते हैं, इसीलिए अब की बार हम उनको बताना चाहते हैं कि वो बोलने से पहले अपने आप को सोचें कि क्या बोल रहे हैं। तो अब की बार उनकी माफी नहीं चलने वाली, अब की बार तो वो हमें इस्तीफा, उनका इस्तीफा देना ही पड़ेगा। यू लिसन दैट अपॉलॉजी इज नॉट सफिशिएंट, इट नॉट इनफ। माफी तो हो गई है, फिर भी आप लोगों का प्रोटेस्ट राजनीतिक बना रहे हैं क्या इस मामले को? इस मामले को बना के रखेंगे हम। नीतीश कुमार ने जो अभद्र शब्द बोले हैं महिलाओं के लिए, वो बहुत निंदनीय है, वो अच्छे नहीं है, महिलाओं को बहुत ठेस पहुंची है। और महिलाओं ने अब आग लगाई है, अब जो चिंगारी लगी है इसको तो पार उतारेंगे। सो दे आर सेइंग दैट दे विल एस्केलेट दिस प्रोटेस्ट
long ago, if and it is not the first time he spoke such kind of the word against the women, and that is why you can see in front of the Bihar women, Delhi BJP women wing are protesting here, and you can see that slogans. आप लोग जो protest है ये कब तक जारी रखेंगे? उन्होंने माफी तो मांग ली है. माफी मांगने से कोई काम नहीं चलता है, उनको इस्तीफा देना पड़ेगा. एक हमारे मोदी जी हैं जो बहनों की सुरक्षा के लिए शौचालय बनवा रहे हैं, उनकी सुरक्षा के लिए सिलेंडर दिलवा रहे हैं, और एक नीतीश जी है जो बहनों का अपमान कर रहे हैं. क्या एक तरफ विमेन को रिजर्वेशन मिल गया है और दूसरी तरफ इस तरह के बयान, वो भी ठीक विधानसभा से आ रहे हैं, इसके बारे में? इससे पता चलता है कि जो इतने बड़े बड़े शीर्ष नेतृत्व पे नेता बैठे हुए हैं, उन्हें स्थिति 33% की रिजर्वेशन से बिल्कुल भी खुशी नहीं है, और वो इस तरीके की टिप्पणी करके महिलाओं को अपमानित करके उनको नीचा दिखाकर उनका मोटिवेशन जो है डाउन करना चाहते हैं. क्योंकि जिस तरीके का उन्होंने अपना विधानसभा में ये बयान दिया है, बिल्कुल ही निंदनीय है. और इस तरीके का बयान इतने उम्र दराज और इतने एक्सपीरियंस नेता के मुंह से शोभा नहीं देता, तो ये साफ पता चलता है कि वो 33% की रिजर्वेशन से बिल्कुल भी नाखुश है. ये प्रदर्शन आप लोगों का कब तक चलेगा? बिहार भवन के सामने आप लोग सैकड़ों की संख्या में यहाँ पर इकट्ठा है, कब तक चलेगा ये प्रदर्शन? उनका इस्तीफा नहीं आ जाता या उनकी माफी नहीं आ जाती. और you can see the puja that how they are protesting, and girls are also here. aap log ka jo virodh hai kis baat? Sir, no idea. So you can see how the protesters are here, and with the time they are increasing in their numbers, and Delhi BJP women wing also said that this protest will continue till the resignation of Bihar CM Nitish Kumar. On the other hand, if you see, the chairperson of NCW Rekha Sharma has clearly said that she will write a letter for the speaker. If you can speak, try and speak to more women. I want to know what the women are thinking about what they think was an important issue and the manner in which it was said by the Chief Minister. Go ahead. So we'll try. My camera person Ankit Singh will show you that how this protest is going on. And now I'm joining with the Women Wing President Richa Pandey. Ma'am, आप लोग का ये प्रोटेस्ट है, कब तक चलेगा ये? आपने काफी जो है लिखा भी है. देखिए, नीतीश कुमार जी ने जो किया है ना, वो ऐसा लग रहा है कि वो मुख्यमंत्री कम और सेक्स गुरु ज्यादा बन गए हैं. वो ये भूल गए कि वो विधानसभा है. आरजेडी लीडर इज आल्सो स्पीकिंग, लेट्स लिसन. All right, Ram Kinkar continues to be with us. So remember, RJD trying to defend what Nitish Kumar has said. Ram, apologies for having interrupted you. Let's listen and go and back to you now. Go ahead and speak to more women around you. माफ नहीं करेंगी. इन्होंने विधानसभा को एक A rating के लिए एक flop picture बना दिया है. रेखा शर्मा जो कि NCW की चीफ है, उन्होंने कहा है कि दरअसल ये किसी बी ग्रेड की फिल्म का बयान लगता है, और ऐसे में विधानसभा का इस्तेमाल किया जाना इस चीज को बोलते हुए, इसको आप कैसे देखते? बिल्कुल, इन्होंने नीतीश कुमार जी ने विधानसभा का इस्तेमाल अपने कद को गिराने के लिए जो किया है, ये इतिहास में अंकित हो गया है. बिहार की बहनों ने इन्हें कितनी बार वोट देकर जिस प्रकार से बार बार मुख्यमंत्री बनाया, और ये क्या कर रहे हैं? पहले ये भी बताएं कि ये जो इस दुनिया में आए हैं, इनके पिताजी ने किस प्रकार इन्हें पैदा किया है. विधानसभा की कार्रवाई से हटाने की भी बात रेखा शर्मा ने की है, तो आपको लगता है आप लोग भी ऐसी डिमांड करेंगे? आपको लगता है कि यहाँ दिल्ली में बैठकर इस्तीफे की मांग कर देने से इस्तीफा हो जाएगा? दिल्ली देश की राजधानी है, यहाँ से महिला जो आवाज उठाएगी वो पूरे देश में पहुँचेगी. और that they protest heavily, whether in Patna or in Delhi, but it was, remember, the words that were chosen, and there have been from the opposition commenting and targeting Nitish Kumar, have said that clearly a double meaning, derogatory in nature, and that it cannot be a part of a civilized society discourse. Bihar Deputy Minister has been meanwhile quick to defend Nitish Kumar. So Tejaswi Yadav defended him, but BJP Bihar Neta, specifically Giriraj Singh and others, ensured they used this opportunity to go all guns blazing against the JDU leader.
जैसे सर वो लोग बोल रहे हैं कि इस तरह के आपत्तिजनक सदन में बयान नहीं, आपत्तिजनक सदन में बयान नहीं दिया। हर आदमी जानता है अपने बाल बच्चा का शादी ब्याह करता है तो अपने वंश को बढ़ाने के लिए न करता है। तो मुख्यमंत्री जी ने कहा था इसमें कोई विवाद है, जिसको कुछ नहीं मिलता है उसको यही सब विवाद नजर आता है। एक तरह से जो भी मुख्यमंत्री जी का बयान आए जो सेक्स एजुकेशन के बारे में, और जब भी सेक्स एजुकेशन की बात की जाती है तो इसकी लोग जो है शर्माते हैं, तो उससे लोगों को बचना चाहिए। तो स्कूलों में पढ़ाई होती है, हमको लगता है कि सेक्स एजुकेशन की अगर बात है उनका कहने का मतलब आबादी कंट्रोल जो है क्या करना है, वो प्रैक्टिकली बात जो भी आती है उन्होंने अपना बात किया। तो इससे लोगों को गलत तरीका में नहीं लेना चाहिए, एतराज नहीं लेना, बट इट शुड नॉट टेकन एज अ सेक्स एजुकेशन। बीजेपी कौन सा इशू है जिस पर वो नहीं बोलते हैं? अब प्रधानमंत्री जी बोल दिए थे एक बार कि बेटी पढ़ाओ और बेटी पटाओ, तो बोलने के लिए भाषा में कभी कभी अंतर कुछ होता है तो लोग बवाल करते हैं। ये ठेठ भाषा में लोगों को समझाने की कोशिश की मुख्यमंत्री जी ने किया है, तो बवाल करें या जो करें वो अपना उनकी इच्छा। हम लोगों को शर्म आती है कि हमारे स्टेट का मुख्यमंत्री लोग बिहार से, और हमको लगता है कि प्रत्येक बिहारी को शर्म आ रही होगी आज कि उसका मुख्यमंत्री ऐसा अश्लील भाषा का प्रयोग करता है असेंबली में, इस तरह घटिया उसका ये बयान होता है, एकदम थर्ड क्लास कटर का जो बयान होता है वो बयान था नीतीश कुमार का। यह परिचायक है, हमको लगता है कि नीतीश कुमार दिमाग से ये लूज हो चुके हैं। बहुत आपत्तिजनक है, बिल्कुल मानसिक संतुलन नीतीश जी खो दिए हैं। जिस प्रकार से महिलाओं को लेकर बयान दिए हैं यह बिल्कुल अमर्यादित है, इसकी जितनी घोर निंदा की जाए वह कम होगा। और इनके पक्ष में तेजस्वी जी का बयान आना वह भी आपत्तिजनक है। नीतीश कुमार जी अब आप मुख्यमंत्री पद पर रहने लायक नहीं है। उनका बयान जो है वो बिल्कुल अभद्र, जो कहिए अश्लील, अशिष्ट, अमर्यादित भाषा है वो। और इस प्रकार का जो उन्होंने बयान दिया है वो क्या दर्शाता है? इस बात को मैं कई दिनों से कह रहा हूँ और कई महीनों से आप मीडिया के साथी भी देख रहे हैं कि नीतीश बाबू शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं रह गए, और ये जो बयान उन्होंने दिया है ना इस बात की पुष्टि करता है। विधानसभा जो होती है एक बड़ी सेक्रेट जगह होती है, जिस तरीके से उन्होंने कहा है बिल्कुल ही एक वल्गर किस्म की लैंग्वेज थी। उसको वो कह सकते थे कि जब जितनी महिला ज़्यादा पढ़ेंगी वो अपने औलाद को कब पैदा करना वो वक्त तय करेंगे, मगर बजाय उसके इस तरह से बिल्कुल ही एक वल्गर तरीके से उन्होंने जिस तरीके से उसको डिस्क्राइब किया है अपने एक्शन से, अपने अल्फाज से, ये बिल्कुल ही सही नहीं है। This, remember, is a reminder of the kind of discourse that our politicians, elected leaders need to have specifically in public domain. The BJP women MLAs have surrounded Chief Minister's Nitish Kumar's car. The Chief Minister did not get down from his vehicle for at least a few seconds. He then came out and amid the outrage has said, if I've hurt sentiments, I apologize for the remarks. This is the visual when he finally got down. There were, of course, media persons, but there were protests also that had broken out by the women, opposition women MLAs. And here's what he had said. So this is the visual right outside the State Assembly in Patna, in Bihar, where the Chief Minister of the state had arrived. But because there was so much outrage over the comments that he had made, remember the issue was very important and very serious. It was about empowered women, and it was also about population control that Bihar needs. But it was the choice of words
the vulgar gestures, the explicit graphic description on how that population can be controlled is what shocked many people, and specifically women leaders in Bihar. Aditya Vaibhav now joins me from Patna on the latest. Aditya, clearly we can see that in Patna this has become a huge issue, definitely political, because the Bharatiya Janata Party has been quick to jump in. What exactly happened when he arrived at the assembly, and what has the Chief Minister said to the outrage comment? Pooja, as far as Bihar Chief Minister Nitish Kumar is concerned, he technically took back the statement he gave the last day, and interestingly, the statement was given not once but twice, but then he has categorically lambasted his own statements within the Bihar State Legislature campus, and he addressing media, first of all, he apologized for the comments he actually made, but and then he went inside the house, and during the proceedings, he technically said that he repents, he lambasts what exactly he said, but then the BJP and the opposition is not willing to relent, apparently, Pooja, and they are demanding anything not less than short of his own resignation. So this is what has actually marred the entire proceedings of Bihar State Legislature today. And interesting to note here is the fact that despite tendering an unconditional apology, the Chief Minister of Bihar continues to stay at the crosshairs. Pooja. Me, Aditya, because what the Chief Minister said yesterday, remember, he was talking about pollution control and how empowered women can stop it. But the way he said it and what he explained was, many have called it cringeworthy, many have said outrageous, and that's not what an elected leader, a politician of the stature and experience of Nitish Kumar, should have been doing, and in the floor of the House, not at some random occasion. Bihar Chief Minister then landed himself in a controversy. So first, let's go across to what is happening right away on the ground. This is when he arrived. Women MLAs of course, other parties, including BJP in opposition, were quick and ready with their placards and posters outraging. This was a consequence of the comments that Chief Minister had made. What had happened? Nitish Kumar decided to finally said, if I've hurt anyone's sentiments for what I've said, I apologize and I should not have made those comments. He also said he's ready to take back his words. This came 24 hours after his speech that was recorded in the assembly, where the remarks and the gestures did seem and sound very inappropriate for an elected leader and a chief minister to be speaking like that in the state assembly. While addressing the legislators, that included, remember, some women leaders as well who were sitting in the state assembly, Kumar went on to explain how women education contributes to population control. So the issue sounds fine. However, the manner in which he started to give explicit graphic description of how women can protect themselves from getting pregnant is what led to the outrage. Deputy Chief Minister Tejaswi Yadav, who's of course an alliance in Bihar, has insisted that the statement should be taken as sex education and should not be misquoted. Agar meri kisi baat ko lekar ke takleef hui hai to main apni baat ko wapas karta hu aur main apni ninda karta hu. Main dukh prakat karta hu ki mere kisi ek shabd ke chalte agar kisi ko takleef hui hai to hum आप देखें मुख्यमंत्री शर्म करें. मैं न सिर्फ शर्म कर रहा हूं, मैं इसके लिए दुख प्रकट कर रहा हूं और अपने सारी चीजों को वापस लेता हूं और मैं महिलाओं के पक्ष में है. सो हियर्स नाउ व्हाट नीतीश कुमार हैड सेड दैट लेड टू दिस फुल ब्लोन पॉलिटिकल शोडाउन.
बुरी चीज न है, तो जो हम लोगों ने कहा कि अगर पढ़ लेगी लड़की और वो जब शादी होगा लड़का लड़की में, तो जो पुरुष है वो तो रोज रात में जो सदिया होता है उसके साथ करता है ना, तो उसी में और पैदा हो जाता है। और लड़की पढ़ लेती है तो हमको मालूम था कि वो करेगा ठीक है, लेकिन अंतिम में भीतर मत घुसाओ, उसको बाहर कर दो। आ करता तो है, तो उसी में आप समझ लीजिए। इसलिए अब सबको अगर पढ़वाएंगे तभी ना इसका होगा। अगर लड़की पढ़ जाएगी तो जानते हैं लड़का और लड़की का जो होता है शादी, तो लड़कवा तो रोज लड़किया के साथ रतवा में सुत्ता है, और उसी समय लड़की जो है कहती है कि ठीक है रात में करो, लेकिन अपना जो तुम, अरे सुनिए, तो यही करके सुना लड़की सब अब सबको समझा रही है, जरा जान लीजिए, लड़की सब सबको समझाती है कि अपने पति को चले ठीक है बैठिए ना फिर। अरे हम सबको याद के लिए करा रहे हैं कि इसी का देखिए ना, अब कितना बढ़िया हो गया। अब जानते हैं लास्ट ईयर ही हो गया था, अब 4.3 से घटते घटते 2.9, और हम लोग तो इसी चक्कर में है कि 2 पर आ जाएगा तो सीधे सीधी और ना नीचे जाएगा। तो आप समझ लीजिए कि इसी बात अब 6 साल की उम्र तक की संख्या तक कितना खुशी की बात हो रही है। And know that we had to, of course, blur and mute some of the words. And you must have heard in the background someone saying, you're a chief minister. Do not talk like that. Do not use those words. He didn't seem to care. And amid all of this, imagine being a woman MLA sitting there in that assembly. And clearly there was a lot of anger that came out from the women MLAs and leaders. Here's what women MPs otherwise and MLAs have said. एक मुख्यमंत्री के पद पर हैं, असभ्य बात बोलते हैं, अशब्द का प्रयोग करते हैं, तो सठिया गया ना उनका दिमाग, मुख्यमंत्री रहने लायक नहीं। जैसे ही उन्होंने बोलना शुरू किया पूरा हाउस हतप्रभ हो गया, और अध्यक्ष जी ने मेरे ऑब्जेक्ट करने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि माननीय मुख्यमंत्री जी इस तरह की भाषा का इस्तेमाल और शब्दों का इस्तेमाल आप ना करें इस सदन में, चूंकि आप हमारे अभिभावक हैं। बोले बैठो बैठो बता रहे हैं, बैठिए बता रहे हैं। हम किसको बोल रहे थे? सम्राट जी को। अच्छा। और बोलते हुए उसके बाद मैं उनके शुरुआती शब्द को सुनी, उसके बाद मैं बाहर आ गई। उम्र का ख्याल है, उम्र जब बढ़ता है तो कुछ कुछ होते रहता है। ये तो उम्र का ख्याल है, उम्र सलट गया है, उम्र नहीं है, अब इनका इस्तीफा दे देना चाहिए। वो जिस बात को कह रहे थे उसको और मर्यादित तरीके से कहा जा सकता था, लेकिन महिलाओं से संबंधित वो संवेदनहीन व्यक्ति है, महिलाओं के प्रति उनके नजर में कोई सम्मान नहीं है। आप बराबरी की बात करती हैं तो हर तरह के माहौल को, हर तरह की बातों को फेस करना पड़ता है, लेकिन व्यक्तिगत रूप से मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब आप संवैधानिक पद पे बैठे हुए हैं, आप किसी राज्य या देश के मुखिया हैं, तो बहुत सी बातों को सब लोग जानता है, उसके बावजूद भी उसको बोलना समाज में अच्छा नहीं माना जाता है। कुछ बातों से परहेज करना जरूरी है, और जिस तरीके से माननीय मुख्यमंत्री जी महिलाओं को मान सम्मान देते हैं, उनके विकास की बात करते हैं, वैसी परिस्थिति में सदन में खड़ा होकर के इस तरह का बात बोलना कहीं से उचित नहीं है। हर नेता को महिलाओं के लिए सम्मान से बोलना चाहिए, सम्मानित भाषा का प्रयोग करना चाहिए। बहुत ही गंभीर नेता हैं और मुझे लगता है वो खुद भी समझ रहे होंगे कि इस तरह की भाषा महिलाओं को दुखी करती है, हमारा मनोबल तोड़ती है। तो मुझे आशा है कि आगे से ऐसी भाषा का प्रयोग वो न करेंगे। महिलाएं समझती हैं, उनको अच्छी भाषा में भी और अपनी बात को एक सुसंस्कृत भाषा में भी किया जा सकता है। So there has been now a demand for action against Nitish Kumar. National Commission for Women has also stated that he needs to apologize, which he has now said, but more action should be taken. For now, there has been mentioned that the speaker must expunge the remarks at the earliest. That means it should not go in the written mentions of what Nitish Kumar had said. CW, on behalf of every woman of the country, is deeply concerned that the way he spoke was like a C-grade movie dialogue in the assembly in front of women
in the assembly in front of everyone, and the worst was men sitting behind, they were also laughing. Speaker ne abhi tak expunge nahi kiye hain unke, aur aaj bhi wo media mein dikhaye ja rahe hain, bar bar repeat ho rahe hain unke dialogues. Keval maafi mangna ek uska upay nahi hai. Speaker ko, Bihar Assembly Speaker ko unke against ek step lena chahiye, expunge karne chahiye unke dialogue. Ek कौरवो ने जब द्रौपदी को भरी सभा में एक बार बेइज्जत किया था तो उसका क्या रिजल्ट था, वो एक पहला कदम था उनकी पूरी की पूरी कौरवों की जो सत्ता थी वो खत्म होने का. तो मुझे लगता है ये बिहार में पहला एक स्टेप है जो जिस तरह का उन्होंने ये गंदी अभद्र स्टेटमेंट दी है असेंबली में, उनका भी नाश निश्चित है. And now from Bihar, the protests have touched Delhi as well, because BJP, of course, has been quick to jump in. They've found this controversy on the platter. BJP protest currently at Bihar Bhavan in Delhi. And these are Delhi BJP women wing who are protesting and organizing this agitation. Let's go across to that. Ram Kinkar Singh is there on the location. Ram, what is the situation like? How many women are there? Are they all from BJP women wing? Or kis tarah ki sloganeering wahan par ho rahi hai Delhi mein, Bihar Bhavan ke bahar? Pooja, hundreds of the women are here and they are protesting against the remark which is given by the Bihar CM Nitish Kumar. Right now you can see straight from the visuals how they are protesting, and they are demanding the... Bring us these visuals. These are BJP leaders. Meanwhile, Nitish Kumar is speaking in the State Assembly again. Listen in. इसीलिए अगर कोई एक शब्द मैं उसको वापस करता हूँ और मैं दुख प्रकट करता हूं, और कोई भी हमारी निंदा किया है मैं उसका अभिनंदन करता हूं, इसलिए हम उसकी शिकायत नहीं कर रहे. लेकिन बाकी सब लोगों की राय से अब राज्य के हित में इतना काम होगा, और हमने जो भी निर्णय लिया है अभी सबको कोई मतलब नहीं है. हो गया. ये सबको क्या मतलब है? मतलब समझिए, सात पार्टियों, नौ पार्टियों ने मिलकर के तय किया. हो गया. और ये नहीं थे, सब मिलकर के ने तय किए हैं, और जो कुछ भी हो रहा इसलिए उसमें कोई दिक्कत नहीं. तो यही हो गया, हमने कह दिया. तो इसीलिए मैं अपनी बात है, जो माननीय सदस्यगण कह रहे हैं, अगर कोई असंसदीय बात, सदन में दो ही चीज होती है, संसदीय और असंसदीय. आपको अधिकार है, आप प्रोसीडिंग देख लीजिएगा. अगर कोई असंसदीय बात होगी आप निकाल दीजिए, सरकार को कोई ऐतराज नहीं. सदन की कार्यवाही 1 बजे अपराह्न तक स्थगित की जाती है. The statement that we heard from Nitish Kumar, that I take those words back. He had said earlier, if I've heard the sentiments of anyone, then I take back those words. This, remember, has come after a massive outrage. And what an opportunity missed, really. What an important issue of population control, of empowerment of women. And this is how the Chief Minister decided to put forth in the floor of the House. From Bihar, protests have broken out by the BJP in Delhi too. BJP women wing are protesting. Ram Kinkar continues to be with us. Ram, ye jo maafi mang liye, unhone apology kahi aur bola apne hum words wapis lete, kya uska kuch effect Delhi mein dikh raha hai, jahan pe Bhartiya Janata Party protest kar rahe hai, ya wo escalate karenge? Will they continue to protest in the national capital outside Bihar Bhavan? Go ahead, Ram. Pooja, despite apology of the CM, they are demanding his resignation. आप लोग, उन्होंने माफी तो मांग ली है, आप लोग प्रोटेस्ट फिर क्यों कर रहे हैं? माफी मांगने से आप मर्डर कर दो और सॉरी बोल दो. कितनी गलत, बंद कमरे की बातें उन्होंने बाहर निकाली. ये कोई उनकी एक सीएम के मुंह से कितनी उनकी माफी मांगने का तो ये नया तरीका थोड़ी ना है. वो हमेशा गलतियां करते हैं और माफी मांगते हैं, इसीलिए अब की बार हम उनको बताना चाहते हैं कि वो बोलने से पहले अपने आप को सोचें कि क्या बोल रहे हैं. तो अब की बार उनकी माफी नहीं चलने वाली, अब की बार तो वो हम इस्तीफा, उनका इस्तीफा देना ही पड़ेगा. यू लिसन दैट अपॉलॉजी इज नॉट सफिशिएंट, इट नॉट इनफ. माफी तो हो गई है, फिर भी आप लोगों का प्रोटेस्ट राजनीतिक बना रहे हैं क्या इस मामले को?
इस मामले को बना के रखेंगे हम। नीतीश कुमार ने जो अभद्र शब्द बोले हैं महिलाओं के लिए वो बहुत निंदनीय है, वो अच्छे नहीं है, महिलाओं को बहुत ठेस पहुंची है और महिलाओं ने अब आग लगाई है, अब जो चिंगारी लगी है इसको तो पार उतारेंगे। सो दे आर सेइंग दैट दे विल एस्केलेट दिस प्रोटेस्ट लॉन्ग एगो इफ एंड इट इज नॉट द फर्स्ट टाइम ही स्पोक सच काइंड ऑफ द वर्ड अगेंस्ट द वीमेन एंड दैट इज व्हाई यू कैन सी इन फ्रंट ऑफ द बिहार वीमेन दिल्ली बीजेपी वीमेन विंग आर प्रोटेस्टिंग हियर एंड यू कैन सी दैट स्लोगन्स। आप लोग जो प्रोटेस्ट है ये कब तक जारी रखेंगे? उन्होंने माफी तो मांग ली है। माफी मांगने से कोई काम नहीं चलता है, उनको इस्तीफा देना पड़ेगा। एक हमारे मोदी जी हैं जो बहनों की सुरक्षा के लिए शौचालय बनवा रहे हैं, उनकी सुरक्षा के लिए सिलेंडर दिलवा रहे हैं, और एक नीतीश जी है जो बहनों का अपमान कर रहे हैं। क्या एक तरफ विमेन को रिजर्वेशन मिल गया है और दूसरी तरफ इस तरह के बयान वो भी ठीक विधानसभा से आ रहे हैं, इसके बारे में इससे पता चलता है कि जो इतने बड़े बड़े शीर्ष नेतृत्व में नेता बैठे हुए हैं उन्हें स्थिति की रिजर्वेशन से बिल्कुल भी खुशी नहीं है और वो इस तरीके की टिप्पणी करके महिलाओं को अपमानित करके उनको नीचा दिखाकर उनका मोटिवेशन जो है डाउन करना चाहते हैं, क्योंकि जिस तरीके का उन्होंने अपना विधानसभा में ये बयान दिया है बिल्कुल ही निंदनीय है। और इस तरीके का बयान इसने इतने उम्र दराज और इतने एक्सपीरियंस नेता के मुंह से शोभा नहीं देता, तो ये साफ पता चलता है कि वो 33% के रिजर्वेशन से बिल्कुल भी ना खुश है। ये प्रदर्शन आप लोगों का कब तक चलेगा? बिहार भवन के सामने आप लोग सैकड़ों की संख्या में यहाँ पर इकट्ठा है, कब तक चलेगा ये प्रदर्शन? उनका इस्तीफा नहीं आ जाता या उनकी माफी नहीं आ जाती। और यू कैन सी द पूजा दैट हाउ दे आर प्रोटेस्टिंग एंड गर्ल्स आर ऑल्सो हियर। आप लोग का जो विरोध है किस बात? So you can see how the protesters are here and with the time they are increasing in their numbers and Delhi BJP Women Wing also said that this protest will continue till the resignation of Bihar CM Nitish Kumar. On the other hand, if you see the chairperson of NCW, Rekha Sharma has clearly said that she will write a letter to Ram, the speaker. If you can speak to more women. I want to know what the women are thinking about what they think was an important issue and the manner in which it was said by the Chief Minister. Go ahead. So, we'll try. So, my camera person Ankit Singh will show you that how this protest is going on. And now I'm joining with the Women Wing President, Richa Pandey. Ma'am, आप लोग का ये प्रोटेस्ट है कब तक चलेगा? ये आपने काफी जो है लिखा भी है। देखिए नीतीश कुमार जी ने जो किया है ना, वो ऐसा लग रहा है कि वो मुख्यमंत्री कम और सेक्स गुरु ज्यादा बन गए हैं। वो ये भूल गए कि वो विधानसभा है। एंड आरजेडी लीडर इज आल्सो स्पीकिंग, लेट्स लिसन। All right, Ram Kinkar continues to be with us. So remember, RJD trying to defend what Nitish Kumar has said. Ram, apologies for having interrupted you. Let's listen and go and back to you now. Go ahead and speak to more women around you. माफ नहीं करेंगी। इन्होंने विधानसभा को एक A rating के लिए एक flop picture बना दिया है। रेखा शर्मा जो कि एनसीडब्ल्यू की चीफ है, उन्होंने कहा है कि दरअसल ये किसी बी ग्रेड की फिल्म का बयान लगता है और ऐसे में विधानसभा का इस्तेमाल किया जाना इस चीज को बोलते हुए, इसको आप कैसे देखते? बिल्कुल, इन्होंने नीतीश कुमार जी ने विधानसभा का इस्तेमाल अपने कद को गिराने के लिए जो किया है ये इतिहास में अंकित हो गया है। बिहार की बहनों ने इन्हें कितनी बार वोट देकर जिस प्रकार से बार बार मुख्यमंत्री बनाया और ये क्या कर रहे हैं, पहले ये भी बताएं कि ये जो इस दुनिया में आए हैं इनके पिताजी ने किस प्रकार इन्हें पैदा किया है। विधानसभा की कार्रवाई से हटाने की भी बात रेखा शर्मा ने की है, तो आपको लगता है आप लोग भी ऐसी डिमांड करेंगे? आपको लगता है कि यहाँ दिल्ली में बैठकर इस्तीफे की मांग कर देने से इस्तीफा हो जाएगा? दिल्ली देश की राजधानी है, यहाँ से महिला जो आवाज उठाएगी वो पूरे देश में पहुँचेगी। और that they protest heavily whether in Patna or in Delhi, but it was remembered the words that were chosen, and there have been from the opposition commenting and targeting Nitish Kumar have said that clearly a double meaning, derogatory in nature,
and that it cannot be a part of a civilized society discourse. Bihar Deputy Minister has been, meanwhile, quick to defend Nitish Kumar. So Tejaswi Yadav defended him. But BJP Bihar Neta, specifically Giriraj Singh and others, ensured they use this opportunity to go all guns blazing against the JDU leader. जैसे सर वो लोग बोल रहे हैं कि इस तरह के आपत्तिजनक सदन में बयान नहीं, आपत्तिजनक सदन में बयान नहीं दिया। जी जी, हर आदमी जानता है अपने बाल बच्चा का शादी ब्याह करता है तो अपने बाल बच्चा का शादी ब्याह करता है तो अपने वंश बाद वंश बाद वंश को बढ़ाने के लिए न करता है। तो मुख्यमंत्री जी ने कहा था इसमें कौन विवाद है, जिसको कुछ नहीं मिलता है उसको यही सब विवाद नजर आता है। एक तरह से जो भी मुख्यमंत्री जी का बयान आए जो सेक्स एजुकेशन के बारे में, और जब भी सेक्स एजुकेशन की बात की जाती है तो इसकी लोग जो है शर्माते हैं, चकते हैं, तो उससे लोगों को बचना चाहिए। तो स्कूलों में पढ़ाई होती है, हमको लगता है कि सेक्स एजुकेशन की अगर बात है उनका कहने का मतलब आबादी कंट्रोल जो है क्या करना हो, प्रैक्टिकली बात जो भी आती है उन्होंने अपना बात किया, तो इससे लोगों को गलत तरीका में नहीं लेना चाहिए, एतराज नहीं लेना, बट इट शुड मोर टेकन एज अ सेक्स एजुकेशन। बीजेपी कौन सा इशू है जिस पर वो नहीं बोलते हैं? अब प्रधानमंत्री जी बोल दिए थे एक बार कि बेटी पढ़ाओ और बेटी पटाओ, तो बोलने के लिए भाषा में कभी कभी अंतर कुछ होता है तो लोग बवाल करते हैं। ये ठेठ भाषा में लोगों को समझाने की कोशिश की मुख्यमंत्री जी ने किया है, तो बवाल करें या जो करें वो अपना उनकी इच्छा। हम लोगों को शर्म आती है कि हमारे स्टेट का मुख्यमंत्री लोग बिहार से, और हमको लगता है कि प्रत्येक बिहारी को शर्म आ रही होगी आज कि उसका मुख्यमंत्री ऐसा अश्लील भाषा का प्रयोग करता है असेंबली में, इस तरह घटिया उसका ये बयान होता है, एकदम थर्ड क्लास गटर का जो बयान होता है वो बयान था नीतीश कुमार का। यह परिचायक है, हमको लगता है कि नीतीश कुमार दिमाग से ये लूज हो चुके हैं। बहुत आपत्तिजनक है, बिल्कुल मानसिक संतुलन नीतीश जी खो दिए हैं। जिस प्रकार से महिलाओं को लेकर बयान दिए हैं यह बिल्कुल अमर्यादित है, इसकी जितनी घोर निंदा की जाए वह कम होगा। और इनके पक्ष में तेजस्वी जी का बयान आना वह भी आपत्तिजनक है। नीतीश कुमार जी, अब आप मुख्यमंत्री पद पर रहने लायक नहीं हैं। उनका बयान जो है वो बिल्कुल अभद्र, जो कहिए अश्लील, अशिष्ट, अमर्यादित भाषा है वो। और इस प्रकार का जो उन्होंने बयान दिया है वो क्या दर्शाता है? इस बात को मैं कई दिनों से कह रहा हूँ और कई महीनों से आप मीडिया के साथी भी देख रहे हैं कि नीतीश बाबू शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं रह गए। और ये जो बयान उन्होंने दिया है ना, इस बात की पुष्टि करता है। विधानसभा जो होती है एक बड़ी सेक्रेट जगह होती है, जिस तरीके से उन्होंने कहा है बिल्कुल ही एक वल्गर किस्म की लैंग्वेज थी। उसको वो कह सकते थे कि जब जितनी महिला ज़्यादा पढ़ेंगी वो अपने औलाद को कब पैदा करना वो तय करेंगे, मगर बजाय उसके इस तरह से बिल्कुल ही एक वल्गर तरीके से उन्होंने जिस तरीके से उसको डिस्क्राइब किया है अपने एक्शन से, अपने अल्फाज से, ये बिल्कुल ही सही नहीं है। This, remember, is a reminder of the kind of discourse that our politicians, elected leaders need to have specifically in public domain. The BJP women MLAs have surrounded Chief Minister's Nitish Kumar's car. The Chief Minister did not get down from his vehicle for at least a few seconds. He then came out and amid the outrage has said, if I have hurt sentiments, I apologize for the remarks. This is the visual when he finally got down. There were, of course, media persons, but there were protests also that had broken out by the women, opposition women MLAs. And here's what he had said. So this is the visual right outside the state assembly in Patna, in Bihar, where the chief minister of the state had
arrived, but because there was so much outrage over the comments that he had made. Remember, the issue was very important and very serious. It was about empowered women, and it was also about population control that Bihar needs. But it was the choice of words, the vulgar gestures, the explicit graphic description on how that population can be controlled is what shocked many people, and specifically women leaders in Bihar. Aditya Vaibhav now joins me from Patna on the latest. Aditya, clearly we can see that in Patna this has become a huge issue, definitely political, because the Bharatiya Janata Party has been quick to jump in. What exactly happened when he arrived at the assembly, and what has the chief minister said to the outrage comment? Pooja, as far as Bihar Chief Minister Nitish Kumar is concerned, he technically took back the statement he gave the last day, and interestingly, the statement was given not once but twice. But then he has categorically lambasted his own statements within the Bihar State Legislature campus, and he addressing media. First of all, he apologized for the comments he actually made, but and then he went inside the house, and during the proceedings, he technically said that he repents, he lambasts what exactly he said, but then the BJP and the opposition is not willing to relent, apparently, Pooja, and they are demanding anything not less than short of his own resignation. So this is what has actually marred the entire proceedings of Bihar State Legislature today. And interesting to note here is the fact that despite tendering an unconditional apology, the Chief Minister of Bihar continues to stay at the crosshairs. Pooja. Me, Aditya, because what the chief minister said yesterday, remember, he was talking about pollution control and how empowered women can stop it. But the way he said it and what he explained was, many have called it cringeworthy, many have said outrageous, and that's not what an elected leader, a politician of the stature and experience of Nitish Kumar, should have been doing, and in the floor of the house, not at some random occasion. Bihar chief minister then landed himself in a controversy. So first, let's go across to what is happening right away on the ground. This is when he arrived. Women MLAs of course, other parties, including BJP in opposition, were quick and ready with their placards and posters outraging. This was a consequence of the comments that Chief Minister had made. What had happened? Nitish Kumar decided to finally said, if I've hurt anyone's sentiments for what I've said, I apologize and I should not have made those comments. He also said he's ready to take back his words. This came 24 hours after his speech that was recorded in the assembly, where the remarks and the gestures did seem and sound very inappropriate for an elected leader and a chief minister to be speaking like that in the state assembly. While addressing the legislators, that included, remember, some women leaders as well who were sitting in the state assembly, Kumar went on to explain how women education contributes to population control. So the issue sounds fine. However, the manner in which he started to give explicit graphic description of how women can protect themselves from getting pregnant is what led to the outrage. Deputy Chief Minister Tejaswi Yadav, who's of course an alliance in Bihar, has insisted that the statement should be taken as sex education and should not be misquoted. अगर मेरी किसी बात को लेकर के तकलीफ हुई है तो मैं अपनी बात को वापस करता हूं और मैं अपनी निंदा करता हूं, मैं दुख प्रकट करता हूं कि मेरे किसी एक शब्द के चलते अगर किसी को तकलीफ हुई है तो हम आपने कहा मुख्यमंत्री शर्म करें, मैं न सिर्फ शर्म कर रहा हूं, मैं इसके लिए दुख प्रकट कर रहा हूं और अपने सारी चीजों को वापस लेता हूं और मैं
महिलाओं के पक्ष में है. So here's now what Nitish Kumar had said that led to this full-blown political showdown. पूरी चीज न है तो जो हम लोगों ने कहा कि अगर पढ़ लेगी लड़की और वो जब शादी होगा लड़का लड़की में तो जो पुरुष है वो तो रोज रात में जो सदिया होता है उसके साथ करता है ना, तो उसी में और पैदा हो जाता है. और लड़की पढ़ लेती है तो हमको मालूम था कि वो करेगा ठीक है लेकिन अंतिम में भीतर मत घुसाओ, उसको बाहर कर दो. करता तो है तो उसी में आप समझ लीजिए. इसलिए अब सबको अगर पढ़वाएंगे तभी ना इसका होगा. अगर लड़की पढ़ जाएगी तो जानते हैं लड़का और लड़की का जो होता है शादी, तो लड़कवा तो रोज लड़किया के साथ रतवा में सुत्ता है. अब उसी समय लड़की जो है कहती है कि ठीक है रात में करो लेकिन अपना जो तुम. अरे सुनिए तो यही करके सुना लड़की सब अब सबको समझा रही है. जरा जान लीजिए लड़की सब सबको समझाती है कि अपने पति को चले ठीक है बैठिए ना फिर. अरे हम सबको याद के लिए करा रहे हैं कि इसी का देखिए ना अब कितना बढ़िया हो गया. अब जानते हैं लास्ट ईयर ही हो गया था, अब 4.3 से घटते घटते 2.9. और हम लोग तो इसी चक्कर में है कि 2 पर आ जाएगा तो सीधे सीधे और ना नीचे जाएगा. तो आप समझ लीजिए कि इसी बात अब 6 साल की उम्र तक की संख्या तक कितना खुशी की बात हो रही है. And know that we had to, of course, blur and mute some of the words. And you must have heard in the background someone saying, you're a chief minister. Do not talk like that. Do not use those words. He didn't seem to care. And amid all of this, imagine being a woman MLA sitting there in that assembly. And clearly there was a lot of anger that came out from the women MLAs and leaders. Here's what women MPs otherwise and MLAs have said. एक मुख्यमंत्री के पद पर हैं, असभ्य बात बोलते हैं, अशब्द का प्रयोग करते हैं, तो सठिया गया ना उनका दिमाग, मुख्यमंत्री रहने लायक नहीं. अब जैसे ही उन्होंने बोलना शुरू किया पूरा हाउस हतप्रभ हो गया और अध्यक्ष जी ने मेरे ऑब्जेक्ट करने की कोशिश की. उन्होंने कहा कि माननीय मुख्यमंत्री जी इस तरह की भाषा का इस्तेमाल और शब्दों का इस्तेमाल आप न करें इस सदन में, चूंकि आप हमारे अभिभावक हैं. बोले बैठो बैठो बता रहे हैं, बैठिए बता रहे हैं हम. किसको बोल रहे थे? सम्राट जी को. अच्छा. और बोलते हुए उसके बाद मैं उनके शुरुआती शब्द को सुनी, उसके बाद मैं बाहर आ गई. उम्र का ख्याल है, उम्र जब बढ़ता है तो कुछ कुछ होते रहता है. ये तो उम्र का ख्याल है, उम्र सलट गया है, उम्र नहीं है. अब इनका इस्तीफा दे देना चाहिए. वो जिस बात को कह रहे थे उसको और मर्यादित तरीके से कहा जा सकता था, लेकिन महिलाओं से संबंधित वो संवेदनहीन व्यक्ति है. महिलाओं के प्रति उनके नजर में कोई सम्मान नहीं है. आप बराबरी की बात करती हैं तो हर तरह के माहौल को, हर तरह की बातों को फेस करना पड़ता है. लेकिन व्यक्तिगत रूप से मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब आप संवैधानिक पद पर बैठे हुए हैं, आप किसी राज्य या देश के मुखिया हैं, तो बहुत सी बातों को सब लोग जानता है, उसके बावजूद भी उसको बोलना समाज में अच्छा नहीं माना जाता है. कुछ बातों से परहेज करना जरूरी है. और जिस तरीके से माननीय मुख्यमंत्री जी महिलाओं को मान सम्मान देते हैं, उनके विकास की बात करते हैं, वैसी परिस्थिति में सदन में खड़ा होकर के इस तरह का बात बोलना कहीं से उचित नहीं है. हर नेता को महिलाओं के लिए सम्मान से बोलना चाहिए, सम्मानित भाषा का प्रयोग करना चाहिए. बहुत ही गंभीर नेता हैं और मुझे लगता है वो खुद भी समझ रहे होंगे कि इस तरह की भाषा महिलाओं को दुखी करती है, हमारा मनोबल तोड़ती है. तो मुझे आशा है कि आगे से ऐसी भाषा का प्रयोग वो न करेंगे. महिलाएं समझती हैं, उनको अच्छी भाषा में भी और अपनी बात को एक सुसंस्कृत भाषा में भी किया जा सकता है.
So there has been now a demand for action against Nitish Kumar. National Commission for Women has also stated that he needs to apologize, which he has now said, but more action should be taken. For now, there has been mentioned that the speaker must expunge the remarks at the earliest. That means it should not go in the written mentions of what Nitish Kumar had said. CW, on behalf of every woman of the country, is deeply concerned that the way he spoke was like a C-grade movie dialogue in the assembly, in front of women in the assembly, in front of everyone. And the worst was men sitting behind, they were also laughing. Speaker ne abhi tak expunge nahi kiye hain unke aur aaj bhi wo media mein dikhaye ja rahe hain, baar baar repeat ho rahe hain unke dialogues. केवल माफी मांगना एक उसका उपाय नहीं है स्पीकर को बिहार असेंबली स्पीकर को उनके अगेंस्ट एक स्टेप लेना चाहिए एक्सपंज करने चाहिए उनके डायलॉग एक कौरवों ने जब द्रौपदी को भरी सभा में एक बार बेइज्जत किया था तो उसका क्या रिजल्ट था वो एक पहला कदम था उनकी पूरी की पूरी कौरवों की जो सत्ता थी वो खत्म होने का तो मुझे लगता है ये बिहार में पहला एक स्टेप है जो जिस तरह का उन्होंने ये गंदी अभद्र स्टेटमेंट दी है असेंबली में उनका भी नाश निश्चित है And now from Bihar, the protests have touched Delhi as well because BJP, of course, has been quick to jump in. They've found this controversy on the platter. BJP protest currently at Bihar Bhavan in Delhi. And these are Delhi BJP Women Wing who are protesting and organizing this agitation. Let's go across to that. Ram Kinkar Singh is there on the location. Ram, what is the situation like? How many women are there? Are they all from BJP Women Wing? Or kis tarah ki sloganeering wahan par ho rahi hai Delhi mein, Bihar Bhavan ke bahar? Pooja, hundreds of the women are here and they are protesting against the remark which is given by the Bihar CM Nitish Kumar. Right now you can see straight from the visuals how they are protesting and they are demanding the... Bring us these visuals. These are BJP leaders. Meanwhile, Nitish Kumar is speaking in the state assembly again. Listen in. इसीलिए अगर कोई एक शब्द मैं उसको वापस करता हूँ और मैं दुख प्रकट करता हूँ और कोई भी हमारी निंदा किया है मैं उसका अभिनंदन करता हूँ इसलिए हम उसकी शिकायत नहीं कर रहे लेकिन बाकी सब लोगों की राय से अब राज्य के हित में इतना काम होगा और हमने जो भी निर्णय लिया है अभी सबको कोई मतलब नहीं है हो गया ये सबको क्या मतलब है मतलब समझिए सात पार्टियों नौ पार्टियों ने मिलकर के तय किया हो गया सर और ये नहीं थे सब मिलकर के ने तय किए हैं और जो कुछ भी हो रहा इसलिए उसमें कोई दिक्कत नहीं तो यही हो गया हमने कह दिया तो इसीलिए मैं अपनी बात जो माननीय सदस्यगण कह रहे हैं अगर कोई असंसदीय बात सदन में दो ही चीज होती है संसदीय और असंसदीय आपको अधिकार है आप प्रोसीडिंग देख लीजिएगा अगर कोई असंसदीय बात होगी आप निकाल दीजिए सरकार को कोई ऐतराज नहीं है सदन की कार्यवाही एक बजे अपराह्न तक स्थगित की जाती है The statement that we heard from Nitish Kumar that I take those words back. He had said earlier, if I've heard the sentiments of anyone, then I take back those words. This, remember, has come after a massive outrage. And what an opportunity missed, really. What an important issue of population control, of empowerment of women. And this is how the Chief Minister decided to put forth in the floor of the House. From Bihar, protests have broken out by the BJP in Delhi too. BJP Women Wing are protesting. Ram Kinkar continues to be with us. Ram, ye jo maafi mang liye, unhone apology kahi aur bola apne hum words wapis lete, kya uska kuch effect Delhi mein dikh raha hai, jahan pe Bharatiya Janata Party protest kar rahe hai, ya wo escalate karenge? Will they continue to protest in the national capital outside Bihar Bhavan? Go ahead, Ram. Pooja, despite apology of the CM, they are demanding his resignation. आप लोग उन्होंने माफी तो मांग ली है आप लोग प्रोटेस्ट फिर क्यों कर रहे हैं
माफी मांगने से आप मर्डर कर दो और सॉरी बोल दो। कितनी गलत बंद कमरे की बातें उन्होंने बाहर निकाली, ये कोई उनकी एक सीएम के मुंह से कितनी उनकी माफी मांगने का तो ये नया तरीका थोड़ी ना है। वो हमेशा गलतियां करते हैं और माफी मांगते हैं, इसीलिए अब की बार हम उनको बताना चाहते हैं कि वो बोलने से पहले अपने आप को सोचें कि क्या बोल रहे हैं। तो अब की बार उनकी माफी नहीं चलने वाली, अब की बार तो वो हम इस्तीफा उनका इस्तीफा देना ही पड़ेगा। यू लिसन दैट अपॉलॉजी इज नॉट सफिशिएंट, इट्स नॉट इनफ। माफी तो हो गई है, फिर भी आप लोगों का प्रोटेस्ट राजनीतिक बना रहे हैं क्या इस मामले को? इस मामले को बना के रखेंगे हम। नीतीश कुमार ने जो अभद्र शब्द बोले हैं महिलाओं के लिए वो बहुत निंदनीय है, वो अच्छे नहीं है, महिलाओं को बहुत ठेस पहुंची है और महिलाओं ने अब आग लगाई है, अब जो चिंगारी लगी है इसको तो पार उतारेंगे। सो दे आर सेइंग दैट दे विल एस्केलेट दिस प्रोटेस्ट लॉन्ग एगो इफ and it is not the first time he spoke such kind of the word against the women, and that is why you can see in front of the Bihar women, Delhi BJP women wing are protesting here, and you can see that slogans. आप लोग जो protest है ये कब तक जारी रखेंगे? उन्होंने माफी तो मांग ली है। माफी मांगने से कोई काम नहीं चलता है, उनको इस्तीफा देना पड़ेगा। एक हमारे मोदी जी हैं जो बहनों की सुरक्षा के लिए शौचालय बनवा रहे हैं, उनकी सुरक्षा के लिए सिलेंडर दिलवा रहे हैं, और एक नीतीश जी है जो बहनों का अपमान कर रहे हैं। क्या एक तरफ विमेन को रिजर्वेशन मिल गया है और दूसरी तरफ इस तरह के बयान वो भी ठीक विधानसभा से आ रहे हैं, इसके बारे में इससे पता चलता है कि जो इतने बड़े बड़े शीर्ष नेतृत्व पे नेता बैठे हुए हैं उन्हें 33% की रिजर्वेशन से बिल्कुल भी खुशी नहीं है, और वो इस तरीके की टिप्पणी करके महिलाओं को अपमानित करके उनको नीचा दिखाकर उनका मोटिवेशन जो है डाउन करना चाहते हैं, क्योंकि जिस तरीके का उन्होंने अपना विधानसभा में ये बयान दिया है बिल्कुल ही निंदनीय है, और इस तरीके का बयान इतने उम्र दराज और इतने एक्सपीरियंस नेता के मुंह से शोभा नहीं देता, तो ये साफ पता चलता है कि वो 33% की रिजर्वेशन से बिल्कुल भी नाखुश है। ये प्रदर्शन आप लोगों का कब तक चलेगा? बिहार भवन के सामने आप लोग सैकड़ों की संख्या में यहाँ पर इकट्ठा है, कब तक चलेगा ये प्रदर्शन? उनका इस्तीफा नहीं आ जाता या उनकी माफी नहीं आ जाती। और you can see the puja that how they are protesting and girls are also here. aap log ka jo virodh hai kis baat? No idea. So you can see how the protesters are here, and with the time they are increasing in their numbers, and Delhi BJP women wing also said that this protest will continue till the resignation of Bihar CM Nitish Kumar. On the other hand, if you see the chairperson of NCW Rekha Sharma has clearly said that she will write a letter for Ram, if you can speak to more women. I want to know what the women are thinking about what they think was an important issue and the manner in which it was said by the Chief Minister. Go ahead. So we'll try. My camera person Ankit Singh will show you that how this protest is going on. And now I'm joining with the Women Wing President Richa Pandey. Ma'am, आप लोग का ये प्रोटेस्ट है कब तक चलेगा? ये आपने काफी जो है लिखा भी है। देखिए, नीतीश कुमार जी ने जो किया है ना, वो ऐसा लग रहा है कि वो मुख्यमंत्री कम और सेक्स गुरु ज्यादा बन गए हैं। वो ये भूल गए कि वो विधानसभा है। एंड आरजेडी लीडर इज आल्सो स्पीकिंग, लेट्स लिसन। All right, Ram Kinkar continues to be with us. So remember, RJD trying to defend what Nitish Kumar has said. Ram, apologies for having interrupted you. Let's listen and go and back to you now. Go ahead and speak to more women around you. माफ नहीं करेंगी। इन्होंने विधानसभा को एक A rating के लिए एक flop picture बना दिया है। रेखा शर्मा जो कि NCW की चीफ है, उन्होंने कहा है कि दरअसल ये किसी बी ग्रेड की फिल्म का बयान लगता है, और ऐसे में विधानसभा का इस्तेमाल किया जाना इस चीज को बोलते हुए, इसको आप कैसे देखते? बिल्कुल, इन्होंने नीतीश कुमार जी ने विधानसभा का इस्तेमाल अपने कद को गिराने के लिए जो किया है ये इतिहास में अंकित हो गया है। बिहार की बहनों ने इन्हें कितनी बार वोट देकर
जिस प्रकार से बार बार मुख्यमंत्री बनाया और ये क्या कर रहे हैं, पहले ये भी बताएं कि ये जो इस दुनिया में आए हैं इनके पिताजी ने किस प्रकार इन्हें पैदा किया है। विधानसभा की कार्रवाई से हटाने की भी बात रेखा शर्मा ने की है, तो आपको लगता है आप लोग भी ऐसी डिमांड करेंगे, आपको लगता है कि यहाँ दिल्ली में बैठकर इस्तीफे की मांग कर देने से इस्तीफा हो जाएगा? दिल्ली देश की राजधानी है, यहाँ से महिला जो आवाज उठाएगी वो पूरे देश में पहुँचेगी। और दिल्ली की बहने दे प्रोटेस्ट हेवीली वेदर इन पटना और इन दिल्ली, बट इट वॉज रिमेम्बर words that were chosen, and there have been from the opposition commenting and targeting Nitish Kumar have said that clearly a double meaning, derogatory in nature, and that it cannot be a part of a civilized society discourse. Bihar Deputy Minister has been meanwhile quick to defend Nitish Kumar. So Tejaswi Yadav defended him, but BJP Bihar Neta, specifically Giriraj Singh and others, ensured they used this opportunity to go all guns blazing against the JDU leader. जैसे सर वो लोग बोल रहे हैं कि इस तरह के आपत्तिजनक सदन में बयान नहीं, आपत्तिजनक सदन में बयान नहीं दिया। जी जी, हर आदमी जानता है अपने बाल बच्चा का शादी ब्याह करता है तो अपने वंश को बढ़ाने के लिए न करता है। तो मुख्यमंत्री जी ने कहा था इसमें कोई विवाद है, जिसको कुछ नहीं मिलता है उसको यही सब विवाद नजर आता है। एक तरह से जो भी मुख्यमंत्री जी का बयान आए जो सेक्स एजुकेशन के बारे में, और जब भी सेक्स एजुकेशन की बात की जाती है तो इसकी लोग जो है शर्माते हैं, तो उससे लोगों को बचना चाहिए। तो स्कूलों में पढ़ाई होती है, हमको लगता है अगर सेक्स एजुकेशन की अगर बात है, उनका कहने का मतलब आबादी कंट्रोल जो है क्या करना है, वो प्रैक्टिकली बात जो भी आती है उन्होंने अपना बात किया, तो इससे लोगों को गलत तरीका में नहीं लेना चाहिए, एतराज नहीं लेना, बट इट शुड नॉट टेकन एज अ सेक्स एजुकेशन। बीजेपी कौन सा इशू है जिस पर वो नहीं बोलते हैं? अब प्रधानमंत्री जी बोल दिए थे एक बार कि बेटी पढ़ाओ और बेटी पटाओ, तो बोलने के लिए भाषा में कभी कभी अंतर कुछ होता है तो लोग बवाल करते हैं। ये ठेठ भाषा में लोगों को समझाने की कोशिश की मुख्यमंत्री जी ने किया है, तो बवाल करें या जो करें वो अपना उनकी इच्छा है। हम लोगों को शर्म आती है कि हमारे स्टेट का मुख्यमंत्री लोग बिहार से, और हमको लगता है कि प्रत्येक बिहारी को शर्म आ रही होगी आज कि उसका मुख्यमंत्री ऐसा अश्लील भाषा का प्रयोग करता है असेंबली में, इस तरह घटिया उसका ये बयान होता है, एकदम थर्ड क्लास कटर का जो बयान होता है वो बयान था नीतीश कुमार का। यह परिचायक है, हमको लगता है कि नीतीश कुमार दिमाग से ये लूज हो चुके हैं। बहुत आपत्तिजनक है, बिल्कुल मानसिक संतुलन नीतीश जी खो दिए हैं, जिस प्रकार से महिलाओं को लेकर बयान दिए हैं यह बिल्कुल अमर्यादित है, इसकी जितनी घोर निंदा की जाए वह कम होगा। और इनके पक्ष में तेजस्वी जी का बयान आना वह भी आपत्तिजनक है। नीतीश कुमार जी, अब आप मुख्यमंत्री पद पर रहने लायक नहीं है। उनका बयान जो है वो बिल्कुल अभद्र, जो कहिए अश्लील, अशिष्ट, अमर्यादित भाषा है वो। और इस प्रकार का जो उन्होंने बयान दिया है वो क्या दर्शाता है? इस बात को मैं कई दिनों से कह रहा हूँ और कई महीनों से आप मीडिया के साथी भी देख रहे हैं कि नीतीश बाबू शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं रह गए, और ये जो बयान उन्होंने दिया है ना इस बात की पुष्टि करता है। विधानसभा जो होती है एक बड़ी सेक्रेट जगह होती है, जिस तरीके से उन्होंने कहा है बिल्कुल ही एक वल्गर किस्म की लैंग्वेज थी। उसको वो कह सकते थे कि जब जितनी महिला ज़्यादा पढ़ेंगी वो अपने औलाद को कब पैदा करना वो वक्त तय करेंगे, मगर बजाय उसके इस तरह से बिल्कुल ही एक वल्गर तरीके से उन्होंने जिस तरीके से उसको डिस्क्राइब किया है अपने एक्शन से, अपने अल्फाज से, ये बिल्कुल ही सही नहीं है। This, remember, is a reminder of the kind of discourse that our politicians, elected leaders need to have specifically in public domain. The BJP women MLAs have surrounded Chief Minister's Nitish Kumar's car. The Chief Minister did not get down from his vehicle.
for at least a few seconds. He then came out and amid the outrage has said, if I've hurt sentiments, I apologize for the remarks. This is the visual when he finally got down. There were, of course, media persons, but there were protests also that had broken out by the women, opposition women MLAs. And here's what he had said. So this is the visual right outside the State Assembly in Patna, in Bihar, where the Chief Minister of the state had arrived. But because there was so much outrage over the comments that he had made, remember the issue was very important and very serious. It was about empowered women and it was also about population control that Bihar needs. But it was the choice of words, the vulgar gestures, the explicit graphic description on how that population can be controlled is what shocked many people, and specifically women leaders in Bihar. Aditya Vaibhav now joins me from Patna on the latest. Aditya, clearly we can see that in Patna this has become a huge issue, definitely political, because the Bharatiya Janata Party has been quick to jump in. What exactly happened when he arrived at the assembly, and what has the Chief Minister said to the outrage comment? Pooja, as far as Bihar Chief Minister Nitish Kumar is concerned, he technically took back the statement he gave the last day, and interestingly the statement was given not once but twice, but then he has categorically lambasted his own statements within the Bihar State Legislature campus, and he addressing media, first of all he apologized for the comments he actually made, but and then he went inside the house, and during the proceedings he technically said that he repents, he lambasts what exactly he said, but then the BJP and the opposition is not willing to relent, apparently, Pooja, and they are demanding anything not less than short of his own resignation. So this is what has actually marred the entire proceedings of Bihar State Legislature today. And interesting to note here is the fact that despite tendering an unconditional apology, the Chief Minister of Bihar continues to stay at the crosshairs. Pooja. Me, Aditya, because what the Chief Minister said yesterday, remember, he was talking about pollution control and how empowered women can stop it. But the way he said it and what he explained was, many have called it cringeworthy, many have said outrageous, and that's not what an elected leader, a politician of the stature and experience of Nitish Kumar, should have been doing, and in the floor of the House, not at some random occasion. Bihar Chief Minister then landed himself in a controversy. So first, let's go across to what is happening right away on the ground. This is when he arrived. Women MLAs of course, other parties, including BJP in opposition, were quick and ready with their placards and posters outraging. This was a consequence of the comments that Chief Minister had made. What had happened? Nitish Kumar decided to finally said, if I've hurt anyone's sentiments for what I've said, I apologize and I should not have made those comments. He also said he's ready to take back his words. This came 24 hours after his speech that was recorded in the assembly, where the remarks and the gestures did seem and sound very inappropriate for an elected leader and a chief minister to be speaking like that in the state assembly. While addressing the legislators, that included, remember, some women leaders as well who were sitting in the state assembly, Kumar went on to explain how women education contributes to population control. So the issue sounds fine. However, the manner in which he started to give explicit graphic description of how women can protect themselves from getting pregnant is what led to the outrage.
Deputy Chief Minister Tejaswi Yadav, who's of course an alliance in Bihar, has insisted that the statement should be taken as sex education and should not be misquoted. अगर मेरी किसी बात को लेकर के तकलीफ हुई है तो मैं अपनी बात को वापस करता हूं और मैं अपनी निंदा करता हूं, मैं दुख प्रकट करता हूं कि मेरे किसी एक शब्द के चलते अगर किसी को तकलीफ हुई है तो हम आपने कहा मुख्यमंत्री शर्म करें, मैं न सिर्फ शर्म कर रहा हूं, मैं इसके लिए दुख प्रकट कर रहा हूं और अपने सारी चीजों को वापस लेता हूं और मैं महिलाओं के पक्ष में है। So here's now what Nitish Kumar had said that led to this full-blown political showdown. पूरी चीज न है तो जो हम लोगों ने कहा कि अगर पढ़ लेगी लड़की और वो जब शादी होगा लड़का लड़की में तो जो पुरुष है वो तो रोज रात में जो सदिया होता है उसके साथ करता है ना, तो उसी में और पैदा हो जाता है और लड़की पढ़ लेती है तो हमको मालूम था कि वो करेगा ठीक है लेकिन अंतिम में भीतर मत घुसाओ, उसको बाहर कर दो, करता तो है तो उसी में आप समझ लीजिए। इसलिए अब सबको अगर पढ़वाएंगे तभी ना इसका होगा, अगर लड़की पढ़ जाएगी तो जानते हैं लड़का और लड़की का जो होता है शादी तो लड़कवा तो रोज लड़किया के साथ रतवा में सुत्ता है और उसी समय लड़की जो है कहती है कि ठीक है रात में करो लेकिन अपना जो तुम, अरे सुनिए तो यही करके सुना लड़की सब अब सबको समझा रही है, जरा जान लीजिए लड़की सब सबको समझाती है कि अपने पति को नहीं चले ठीक है बैठिए ना फिर, अरे हम सबको याद के लिए करा रहे हैं कि इसी का देखिए ना अब कितना बढ़िया हो गया, अब जानते हैं लास्ट ईयर ही हो गया था अब 4.3 से घटते घटते 2.9 और हम लोग तो इसी चक्कर में है कि 2 पर आ जाएगा तो सीधे सीधी और ना नीचे जाएगा, तो आप समझ लीजिए कि इसी बार अब 6 साल की उम्र तक की संख्या तक कितना खुशी की बात हो रही है। And know that we had to, of course, blur and mute some of the words, and you must have heard in the background someone saying you're a chief minister, do not talk like that, do not use those words. He didn't seem to care. And amid all of this, imagine being a woman MLA sitting there in that assembly, and clearly there was a lot of anger that came out from the women MLAs and leaders. Here's what women MPs otherwise and MLAs have said. एक मुख्यमंत्री के पद पर हैं, असभ्य बात बोलते हैं, अशब्द का प्रयोग करते हैं, तो सठिया गया ना उनका दिमाग, मुख्यमंत्री रहने लायक नहीं। जैसे ही उन्होंने बोलना शुरू किया पूरा हाउस हतप्रभ हो गया और अध्यक्ष जी ने मेरे ऑब्जेक्ट करने की कोशिश की, उन्होंने कहा कि माननीय मुख्यमंत्री जी इस तरह की भाषा का इस्तेमाल और शब्दों का इस्तेमाल आप न करें इस सदन में चूंकि आप हमारे अभिभावक हैं। बोले बैठो बैठो बता रहे हैं, बैठिए बता रहे हैं हम। किसको बोल रहे थे? सम्राट जी को। अच्छा। और बोलते हुए उसके बाद मैं उनके शुरुआती शब्द को सुनी उसके बाद मैं बाहर आ गई। उम्र का ख्याल है, उम्र जब बढ़ता है तो कुछ कुछ होते रहता है, ये तो उम्र का ख्याल है, उम्र सलट गया है, उम्र नहीं है, अब इनका इस्तीफा दे देना चाहिए। वो जिस बात को कह रहे थे उसको और मर्यादित तरीके से कहा जा सकता था, लेकिन महिलाओं से संबंधित वो संवेदनहीन व्यक्ति है, महिलाओं के प्रति उनके नजर में कोई सम्मान नहीं है। आप बराबरी की बात करती हैं तो हर तरह के माहौल को हर तरह की बातों को फेस करना पड़ता है,
लेकिन व्यक्तिगत रूप से मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब आप संवैधानिक पद पे बैठे हुए हैं, आप किसी राज्य या देश के मुखिया हैं, तो बहुत सी बातों को सब लोग जानता है, उसके बावजूद भी उसको बोलना समाज में अच्छा नहीं माना जाता है। कुछ बातों से परहेज करना जरूरी है। और जिस तरीके से माननीय मुख्यमंत्री जी महिलाओं को मान सम्मान देते हैं, उनके विकास की बात करते हैं, वैसी परिस्थिति में सदन में खड़ा होकर के इस तरह का बात बोलना कहीं से उचित नहीं है। हर नेता को महिलाओं के लिए सम्मान से बोलना चाहिए, सम्मानित भाषा का प्रयोग करना चाहिए। बहुत ही गंभीर नेता हैं और मुझे लगता है वो खुद भी समझ रहे होंगे कि इस तरह की भाषा महिलाओं को दुखी करती है, हमारा मनोबल तोड़ती है। तो मुझे आशा है कि आगे से ऐसी भाषा का प्रयोग वो न करेंगे। महिलाएं समझती हैं, उनको अच्छी भाषा में भी और अपनी बात को एक सुसंस्कृत भाषा में भी किया जा सकता है। So there has been now a demand for action against Nitish Kumar. National Commission for Women has also stated that he needs to apologize, which he has now said, but more action should be taken. For now, there has been mentioned that the speaker must expunge the remarks at the earliest. That means it should not go in the written mentions of what Nitish Kumar had said. CW, on behalf of every woman of the country, is deeply concerned that the way he spoke was like a C-grade movie dialogue in the assembly, in front of women in the assembly, in front of everyone. And the worst was men sitting behind, they were also laughing. Speaker ne abhi tak expunge nahi kiye hain unke aur aaj bhi wo media mein dikhaye ja rahe hain, baar baar repeat ho rahe hain unke dialogues. केवल माफी मांगना एक उसका उपाय नहीं है, स्पीकर को, बिहार असेंबली स्पीकर को उनके अगेंस्ट एक स्टेप लेना चाहिए, एक्सपंज करने चाहिए उनके डायलॉग। एक कौरवों ने जब द्रौपदी को भरी सभा में एक बार बेइज्जत किया था तो उसका क्या रिजल्ट था, वो एक पहला कदम था उनकी पूरी की पूरी कौरवों की जो सत्ता थी वो खत्म होने का। तो मुझे लगता है ये बिहार में पहला एक स्टेप है जो जिस तरह का उन्होंने ये गंदी अभद्र स्टेटमेंट दी है असेंबली में, उनका भी नाश निश्चित है। And now from Bihar, the protests have touched Delhi as well, because BJP, of course, has been quick to jump in. They've found this controversy on the platter. BJP protest currently at Bihar Bhavan in Delhi, and these are Delhi BJP women wing who are protesting and organizing this agitation. Let's go across to that. Ram Kinkar Singh is there on the location. Ram, what is the situation like? How many women are there? Are they all from BJP Women Wing? Or kis tarah ki sloganeering wahan par ho rahi hai Delhi mein, Bihar Bhavan ke bahar? Pooja, hundreds of the women are here and they are protesting against the remark which is given by the Bihar CM Nitish Kumar. Right now you can see straight from the visuals how they are protesting and they are demanding the... Bring us these visuals. These are BJP leaders. Meanwhile, Nitish Kumar is speaking in the State Assembly again. Listen in. तो इसीलिए अगर कोई एक शब्द मैं उसको वापिस करता हूँ और मैं दुख प्रकट करता हूँ और कोई भी हमारी निंदा किया है मैं उसका अभिनंदन करता हूँ, इसलिए हम उसके उसकी शिकायत नहीं कर रहे हैं। लेकिन बाकी सब लोगों की राय से अब राज्य के हित में इतना काम होगा और हमने जो भी निर्णय लिया है अभी सबको कोई मतलब नहीं है। हो गया, ये सबको क्या मतलब है? मतलब समझिए, सात पार्टियों, नौ पार्टियों ने मिलकर के तय किया, हो गया सर। और ये नहीं थे, सब मिलकर के ने तय किए हैं और जो कुछ भी हो रहा इसलिए उसमें कोई दिक्कत नहीं। तो यही हो गया, हमने कह दिया, तो इसीलिए मैं अपनी बात है। जो माननीय सदस्यगण कह रहे हैं, अगर कोई असंसदीय बात, सदन में दो ही चीज होती है, संसदीय और असंसदीय। आपको अधिकार है, आप प्रोसीडिंग देख लीजिएगा, अगर कोई असंसदीय बात होगी आप निकाल दीजिए, सरकार को कोई एतराज नहीं। सदन की कार्यवाही 1 बजे अपराह्न तक स्थगित की जाती है। The statement that we heard from Nitish Kumar, that I take those words back. He had said earlier, if I have heard the sentiments
of anyone, then I take back those words. This, remember, has come after a massive outrage. And what an opportunity missed, really. What an important issue of population control, of empowerment of women. And this is how the Chief Minister decided to put forth in the floor of the House. From Bihar, protests have broken out by the BJP in Delhi too. BJP women wing are protesting. Ram Kinkar continues to be with us. Ram, ye jo maafi mang liye, unhone apology kahi aur bola apne hum words wapis lete, kya uska kuch effect Delhi mein dikh raha hai, jahan pe Bharatiya Janata Party protest kar rahe hai, ya wo escalate karenge? Will they continue to protest in the national capital outside Bihar Bhavan? Go ahead, Ram. Puja, despite apology of the CM, they are demanding his resignation. आप लोग, उन्होंने माफी तो मांग ली है, आप लोग प्रोटेस्ट फिर क्यों कर रहे हैं? माफी मांगने से आप मर्डर कर दो और सॉरी बोल दो। कितनी गलत बंद कमरे की बातें उन्होंने बाहर निकाली, ये कोई उनकी एक सीएम के मुंह से कितनी उनकी माफी मांगने का तो ये नया तरीका थोड़ी ना है। वो हमेशा गलतियां करते हैं और माफी मांगते हैं, इसीलिए अब की बार हम उनको बताना चाहते हैं कि वो बोलने से पहले अपने आप को सोचें कि क्या बोल रहे हैं। तो अब की बार उनकी माफी नहीं चलने वाली, अब की बार तो वो हम इस्तीफा उनका इस्तीफा देना ही पड़ेगा। यू लिसन दैट अपॉलॉजी इज नॉट सफिशिएंट, इट्स नॉट इनफ। माफी तो हो गई है, फिर भी आप लोगों का प्रोटेस्ट राजनीतिक बना रहे हैं क्या इस मामले को? इस मामले को बना के रखेंगे हम। नीतीश कुमार ने जो अभद्र शब्द बोले हैं महिलाओं के लिए, वो बहुत निंदनीय है, वो अच्छे नहीं है। महिलाओं को बहुत ठेस पहुंची है और महिलाओं ने अब आग लगाई है, अब जो चिंगारी लगी है इसको तो पार उतारेंगे। सो दे आर सेइंग दैट दे विल एस्केलेट दिस प्रोटेस्ट long ago, if and it is not the first time he spoke such kind of the word against the women, and that is why you can see in front of the Bihar women, Delhi BJP women wing are protesting here, and you can see that slogans. आप लोग जो protest है ये कब तक जारी रखेंगे? उन्होंने माफी तो मांग ली है। माफी मांगने से कोई काम नहीं चलता है, उनको इस्तीफा देना पड़ेगा। एक हमारे मोदी जी हैं जो बहनों की सुरक्षा के लिए शौचालय बनवा रहे हैं, उनकी सुरक्षा के लिए सिलेंडर दिलवा रहे हैं, और एक नीतीश जी है जो बहनों का अपमान कर रहे हैं। क्या एक तरफ विमेन को रिजर्वेशन मिल गया है और दूसरी तरफ इस तरह के बयान, वो भी ठीक विधानसभा से आ रहे हैं, इसके बारे में? इससे पता चलता है कि जो इतने बड़े बड़े शीर्ष नेतृत्व पे नेता बैठे हुए हैं, उन्हें 33% की रिजर्वेशन से बिल्कुल भी खुशी नहीं है, और वो इस तरीके की टिप्पणी करके महिलाओं को अपमानित करके उनको नीचा दिखाकर उनका मोटिवेशन जो है डाउन करना चाहते हैं। क्योंकि जिस तरीके का उन्होंने अपना विधानसभा में ये बयान दिया है, बिल्कुल ही निंदनीय है। और इस तरीके का बयान इसने इतने उम्र दराज और इतने एक्सपीरियंस नेता के मुंह से शोभा नहीं देता, तो ये साफ पता चलता है कि वो 33% की रिजर्वेशन से बिल्कुल भी ना खुश है। ये प्रदर्शन आप लोगों का कब तक चलेगा? बिहार भवन के सामने आप लोग सैकड़ों की संख्या में यहाँ पर इकट्ठा है, कब तक चलेगा ये प्रदर्शन? उनका इस्तीफा नहीं आ जाता या उनकी माफी नहीं आ जाती। और you can see the puja that how they are protesting and girls are also here. Aap log ka jo virodh hai kis baat? Sir, no idea. So you can see how the protesters are here, and with the time they are increasing in their numbers, and Delhi BJP women wing also said that this protest will continue till the resignation of Bihar CM Nitish Kumar. On the other hand, if you see the chairperson of NCW Rekha Sharma has clearly said that she will write a letter to Ram, the speaker. If you can speak to more women, I want to know what the women are thinking about what they think was an important issue and the manner in which it was said by the Chief Minister. Go ahead. So we'll try. So my camera person Ankit Singh will show you that how these protests is going on. And now I'm joining with the Women Wing President Richa Pandey. Ma'am, आप लोग का ये प्रोटेस्ट है कब तक चलेगा? ये आपने काफी जो है लिखा भी है। देखिए, नीतीश कुमार जी ने जो किया है ना, वो ऐसा लग रहा है कि वो मुख्यमंत्री कम और सेक्स गुरु ज्यादा बन गए हैं। वो ये भूल गए कि वो विधानसभा है। एंड आरजेडी लीडर इज आल्सो स्पीकिंग, लेट्स लिसन। All right, Ram Kinkar continues to be with us. So remember, RJD trying to defend
what Nitish Kumar has said. Ram, apologies for having interrupted you. Let's listen and go and back to you now. Go ahead and speak to more women around you. माफ नहीं करेंगी. इन्होंने विधानसभा को एक ए रेटिंग के लिए एक फ्लॉप पिक्चर बना दिया है. रेखा शर्मा जो कि एनसीडब्ल्यू की चीफ है, उन्होंने कहा है कि दरअसल ये किसी बी ग्रेड की फिल्म का बयान लगता है और ऐसे में विधानसभा का इस्तेमाल किया जाना इस चीज को बोलते हुए, इसको आप कैसे देखते हैं? बिल्कुल, इन्होंने नीतीश कुमार जी ने विधानसभा का इस्तेमाल अपने कद को गिराने के लिए जो किया है ये इतिहास में अंकित हो गया है. बिहार की बहनों ने इन्हें कितनी बार वोट देकर जिस प्रकार से बार बार मुख्यमंत्री बनाया और ये क्या कर रहे हैं? पहले ये भी बताएं कि ये जो इस दुनिया में आए हैं इनके पिताजी ने किस प्रकार इन्हें पैदा किया है. विधानसभा की कार्रवाई से हटाने की भी बात रेखा शर्मा ने की है, तो आपको लगता है आप लोग भी ऐसी डिमांड करेंगे? आपको लगता है कि यहाँ दिल्ली में बैठकर इस्तीफे की मांग कर देने से इस्तीफा हो जाएगा? दिल्ली देश की राजधानी है, यहाँ से महिला जो आवाज उठाएगी वो पूरे देश में पहुँचेगी. और दिल्ली की बहनें दैट दे प्रोटेस्ट हेविली वेदर इन पटना और इन दिल्ली, बट इट वाज रिमेंबर्ड द वर्ड्स दैट वर चोजन एंड देयर हैव बीन फ्रॉम द ऑपोजिशन कमेंटिंग एंड टारगेटिंग नीतीश कुमार. हैव सेड दैट क्लियरली अ डबल मीनिंग डेरोगेटरी इन नेचर and that it cannot be a part of a civilized society discourse. Bihar Deputy Minister has been meanwhile quick to defend Nitish Kumar. So Tejaswi Yadav defended him, but BJP Bihar Neta, specifically Giriraj Singh and others, ensured they use this opportunity to go all guns blazing against the JDU leader. जैसे सर वो लोग बोल रहे हैं कि इस तरह के आपत्तिजनक सदन में बयान नहीं, आपत्तिजनक सदन में बयान नहीं दिया. जी जी, हर आदमी जानता है अपने बाल बच्चा का शादी ब्याह करता है तो अपने बाल बच्चा का शादी ब्याह करता है तो अपने वंश को बढ़ाने के लिए न करता है. तो मुख्यमंत्री जी ने कहा था इसमें कौन विवाद है, जिसको कुछ नहीं मिलता है उसको यही सब विवाद नजर आता है. एक तरह से जो भी मुख्यमंत्री जी का बयान आए जो सेक्स एजुकेशन के बारे में, और जब भी सेक्स एजुकेशन की बात की जाती है तो इसकी लोग जो है शर्माते हैं, चकते हैं, तो उससे लोगों को बचना चाहिए. तो स्कूलों में पढ़ाई होती है. हमको लगता है अगर सेक्स एजुकेशन की अगर बात है, उनका कहने का मतलब आबादी कंट्रोल जो है क्या करना हो, प्रैक्टिकली बात जो भी आती है उन्होंने अपना बात किया. तो इससे लोगों को गलत तरीका में नहीं लेना चाहिए, एतराज नहीं लेना, बट इट शुड मोर टेकन एज अ सेक्स एजुकेशन. बीजेपी कौन सा इशू है जिस पर वो नहीं बोलते हैं? अब प्रधानमंत्री जी बोल दिए थे एक बार कि बेटी पढ़ाओ और बेटी पटाओ, तो बोलने के लिए भाषा में कभी कभी अंतर कुछ होता है तो लोग बवाल करते हैं. ये ठेठ भाषा में लोगों को समझाने की कोशिश की मुख्यमंत्री जी ने किया है, तो बवाल करें या जो करें वो अपना उनकी इच्छा. हम लोगों को शर्म आती है कि हमारे स्टेट का मुख्यमंत्री लोग बिहार से, और हमको लगता है कि प्रत्येक बिहारी को शर्म आ रही होगी आज कि उसका मुख्यमंत्री ऐसा अश्लील भाषा का प्रयोग करता है असेंबली में, इस तरह घटिया उसका ये बयान होता है, एकदम थर्ड क्लास कटर का जो बयान होता है वो बयान था नीतीश कुमार का. यह परिचायक है, हमको लगता है कि नीतीश कुमार दिमाग से ये लूज हो चुके हैं. बहुत आपत्तिजनक है, बिल्कुल मानसिक संतुलन नीतीश जी खो दिए हैं. जिस प्रकार से महिलाओं को लेकर बयान दिए हैं यह बिल्कुल अमर्यादित है. इसकी जितनी घोर निंदा की जाए वह कम होगा. और इनके पक्ष में तेजस्वी जी का बयान आना वह भी आपत्तिजनक है. नीतीश कुमार जी, अब आप मुख्यमंत्री पद पर रहने लायक नहीं हैं. उनका बयान जो है वो बिल्कुल अभद्र, जो कहिए अश्लील, अशिष्ट, अमर्यादित भाषा है वो. और इस प्रकार का जो उन्होंने बयान दिया है वो क्या दर्शाता है? इस बात को मैं कई दिनों से कह रहा हूँ और कई महीनों से आप मीडिया के साथी भी देख रहे हैं कि नीतीश बाबू शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं रह गए. और ये जो बयान उन्होंने दिया है ना, इस बात की पुष्टि करता है. विधानसभा जो होती है
एक बड़ी ही सेक्रेट जगह होती है। जिस तरीके से उन्होंने कहा है, बिल्कुल ही एक वल्गर किस्म की लैंग्वेज थी। उसको वो कह सकते थे कि जब जितनी महिला ज़्यादा पढ़ेंगी वो अपने औलाद को कब पैदा करना वो तय करेंगे, मगर बजाय उसके इस तरह से बिल्कुल ही एक वल्गर तरीके से उन्होंने जिस तरीके से उसको डिस्क्राइब किया है अपने एक्शन से, अपने अल्फाज से, ये बिल्कुल ही सही नहीं है। This, remember, is a reminder of the kind of discourse that our politicians, elected leaders, need to have, specifically in public domain. The BJP women MLAs have surrounded Chief Minister's Nitish Kumar's car. The Chief Minister did not get down from his vehicle for at least a few seconds. He then came out and, amid the outrage, has said, "If I have hurt sentiments, I apologize for the remarks." This is the visual when he finally got down. There were, of course, media persons, but there were protests also that had broken out by the women, opposition women MLAs. And here's what he had said. So this is the visual right outside the State Assembly in Patna, in Bihar, where the Chief Minister of the state had arrived. But because there was so much outrage over the comments that he had made, remember, the issue was very important and very serious. It was about empowered women, and it was also about population control that Bihar needs. But it was the choice of words, the vulgar gestures, the explicit graphic description on how that population can be controlled is what shocked many people, and specifically women leaders in Bihar. Aditya Vaibhav now joins me from Patna on the latest. Aditya, clearly we can see that in Patna this has become a huge issue, definitely political, because the Bharatiya Janata Party has been quick to jump in. What exactly happened when he arrived at the assembly, and what has the Chief Minister said to the outrage comment? Pooja, as far as Bihar Chief Minister Nitish Kumar is concerned, he technically took back the statement he gave the last day, and interestingly the statement was given not once but twice, but then he has categorically lambasted his own statements within the Bihar State Legislature campus, and he addressing media, first of all he apologized for the comments he actually made, but and then he went inside the house, and during the proceedings he technically said that he repents, he lambasts what exactly he said, but then the BJP and the opposition is not willing to relent, apparently, Pooja, and they are demanding anything not less than short of his own resignation. So this is what has actually marred the entire proceedings of Bihar State Legislature today. And interesting to note here is the fact that despite tendering an unconditional apology, the Chief Minister of Bihar continues to stay at the crosshairs. Pooja. Me, Aditya, because What the Chief Minister said yesterday, remember, he was talking about pollution control and how empowered women can stop it. But the way he said it and what he explained was, many have called it cringeworthy, many have said outrageous, and that's not what an elected leader, a politician of the stature and experience of Nitish Kumar, should have been doing, and in the floor of the House, not at some random occasion. Bihar Chief Minister then landed himself in a controversy. So first, let's go across to what is happening right away on the ground. This is when he arrived. Women MLAs of course, other parties, including BJP in opposition, were quick and ready with their placards and posters outraging. This was a consequence of the comments that Chief Minister had made. What had happened? Nitish Kumar decided to finally said, if I've hurt
anyone's sentiments for what I've said. I apologize and I should not have made those comments. He also said he's ready to take back his words. This came 24 hours after his speech that was recorded in the assembly, where the remarks and the gestures did seem and sound very inappropriate for an elected leader and a chief minister to be speaking like that in the state assembly. While addressing the legislators, that included, remember, some women leaders as well who were sitting in the state assembly, Kumar went on to explain how women education contributes to population control. So the issue sounds fine. However, the manner in which he started to give explicit graphic description of how women can protect themselves from getting pregnant is what led to the outrage. Deputy Chief Minister Tejaswi Yadav, who's of course an alliance in Bihar, has insisted that the statement should be taken as sex education and should not be misquoted. अगर मेरी किसी बात को लेकर के तकलीफ हुई है तो मैं अपनी बात को वापस करता हूं और मैं अपनी निंदा करता हूं। मैं दुख प्रकट करता हूं कि मेरे किसी एक शब्द के चलते अगर किसी को तकलीफ हुई है तो हम आपने कहा मुख्यमंत्री शर्म करें। मैं न सिर्फ शर्म कर रहा हूं, मैं इसके लिए दुख प्रकट कर रहा हूं और अपने सारी चीजों को वापस लेता हूं और मैं महिलाओं के पक्ष में है। So here's now what Nitish Kumar had said that led to this full-blown political showdown. पूरी चीज न है तो जो हम लोगों ने कहा कि अगर पढ़ लेगी लड़की और वो जब शादी होगा लड़का लड़की में तो जो पुरुष है वो तो रोज रात में जो सदिया होता है उसके साथ करता है ना, तो उसी में और पैदा हो जाता है। और लड़की पढ़ लेती है तो हमको मालूम था कि वो करेगा ठीक है लेकिन अंतिम में भीतर मत घुसाओ, उसको बाहर कर दो। करता तो है तो उसी में आप समझ लीजिए। इसलिए अब सबको अगर पढ़वाएंगे तभी ना इसका होगा। अगर लड़की पढ़ जाएगी तो जानते हैं लड़का और लड़की का जो होता है शादी, तो लड़कवा तो रोज लड़किया के साथ रतवा में सुत्ता है। अब उसी समय लड़की जो है कहती है कि ठीक है रात में करो लेकिन अपना जो तुम, अरे सुनिए तो यही करके सुना लड़की सब अब सबको समझा रही है। जरा जान लीजिए लड़की सब सबको समझाती है कि अपने पति को चले ठीक है बैठिए ना फिर। अरे हम सबको याद के लिए करा रहे हैं कि इसी का देखिए ना अब कितना बढ़िया हो गया। अब जानते हैं लास्ट ईयर ही हो गया था, अब 4.3 से घटते घटते 2.9 और हम लोग तो इसी चक्कर में है कि 2 पर आ जाएगा तो सीधे सीधी और ना नीचे जाएगा। तो आप समझ लीजिए कि इसी बात अब 6 साल की उम्र तक की संख्या तक कितना खुशी की बात हो रही है। And know that we had to, of course, blur and mute some of the words. And you must have heard in the background someone saying, you're a chief minister, do not talk like that, do not use those words. He didn't seem to care. And amid all of this, imagine being a woman MLA sitting there in that assembly. And clearly there was a lot of anger that came out from the women MLAs and leaders. Here's what women MPs otherwise and MLAs have said. एक मुख्यमंत्री के पद पर है, सब ये बात बोलते हैं, शब्द का प्रयोग करते हैं, तो सठिया गया ना उनका दिमाग, मुख्यमंत्री रहने लायक नहीं। जैसे ही उन्होंने बोलना शुरू किया पूरा हाउस हतप्रभ हो गया और अध्यक्ष जी ने मेरे ऑब्जेक्ट करने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि माननीय मुख्यमंत्री जी इस तरह की भाषा का इस्तेमाल और शब्दों का इस्तेमाल आप न करें इस सदन में, चूंकि आप हमारे अभिभावक हैं। बोले बैठो बैठो बता रहे हैं, बैठिए बता रहे हैं हम। किसको बोल रहे थे? सम्राट जी को। अच्छा। और बोलते हुए उसके बाद मैं
उनके शुरुआती शब्द को सुनी, उसके बाद मैं बाहर आ गई। उम्र का ख्याल है, उम्र जब बढ़ता है तो कुछ कुछ होते रहता है। ये तो उम्र का ख्याल है, उम्र सलट गया है, उम्र नहीं है, अब इनका इस्तीफा दे देना चाहिए। वो जिस बात को कह रहे थे उसको और मर्यादित तरीके से कहा जा सकता था, लेकिन महिलाओं से संबंधित वो संवेदनहीन व्यक्ति हैं, महिलाओं के प्रति उनके नजर में कोई सम्मान नहीं है। आप बराबरी की बात करती हैं तो हर तरह के माहौल को, हर तरह की बातों को फेस करना पड़ता है, लेकिन व्यक्तिगत रूप से मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब आप संवैधानिक पद पे बैठे हुए हैं, आप किसी राज्य या देश के मुखिया हैं, तो बहुत सी बातों को सब लोग जानता है, उसके बावजूद भी उसको बोलना समाज में अच्छा नहीं माना जाता है। कुछ बातों से परहेज करना जरूरी है, और जिस तरीके से माननीय मुख्यमंत्री जी महिलाओं को मान सम्मान देते हैं, उनके विकास की बात करते हैं, वैसी परिस्थिति में सदन में खड़ा होकर के इस तरह का बात बोलना कहीं से उचित नहीं है। हर नेता को महिलाओं के लिए सम्मान से बोलना चाहिए, सम्मानित भाषा का प्रयोग करना चाहिए। बहुत ही गंभीर नेता हैं और मुझे लगता है वो खुद भी समझ रहे होंगे कि इस तरह की भाषा महिलाओं को दुखी करती है, हमारा मनोबल तोड़ती है। तो मुझे आशा है कि आगे से ऐसी भाषा का प्रयोग वो न करेंगे। महिलाएं समझती हैं, उनको अच्छी भाषा में भी और अपनी बात को एक सुसंस्कृत भाषा में भी किया जा सकता है। So there has been now a demand for action against Nitish Kumar. National Commission for Women has also stated that he needs to apologize, which he has now said, but more action should be taken. For now, there has been mentioned that the speaker must expunge the remarks at the earliest. That means it should not go in the written mentions of what Nitish Kumar had said. CW, on behalf of every woman of the country, is deeply concerned that the way he spoke was like a C-grade movie dialogue in the assembly, in front of women in the assembly, in front of everyone. And the worst was men sitting behind, they were also laughing. Speaker ne abhi tak expunge nahi kiye hain unke, aur aaj bhi wo media mein dikhaye ja rahe hain, baar baar repeat ho rahe hain unke dialogues. केवल माफी मांगना एक उसका उपाय नहीं है, स्पीकर को, बिहार असेंबली स्पीकर को उनके अगेंस्ट एक स्टेप लेना चाहिए, एक्सपंज करने चाहिए उनके डायलॉग। एक कौरवों ने जब द्रौपदी को भरी सभा में एक बार बेइज्जत किया था तो उसका क्या रिजल्ट था, वो एक पहला कदम था उनकी पूरी की पूरी कौरवों की जो सत्ता थी वो खत्म होने का। तो मुझे लगता है ये बिहार में पहला एक स्टेप है जो जिस तरह का उन्होंने ये गंदी पद अभद्र स्टेटमेंट दी है असेंबली में, उनका भी नाश निश्चित है। And now from Bihar, the protests have touched Delhi as well, because BJP, of course, has been quick to jump in. They've found this controversy on the platter. BJP protest currently at Bihar Bhavan in Delhi, and these are Delhi BJP women wing who are protesting and organizing this agitation. Let's go across to that. Ram Kinkar Singh is there on the location. Ram, what is the situation like? How many women are there? Are they all from BJP Women Wing? Aur kis tarah ki sloganeering wahan par ho rahi hai Delhi mein, Bihar Bhavan ke bahar? Pooja, hundreds of the women are here and they are protesting against the remark which is given by the Bihar CM Nitish Kumar. Right now you can see straight from the visuals how they are protesting and they are demanding the... Bring us these visuals. These are BJP leaders. Meanwhile, Nitish Kumar is speaking in the state assembly again. Listen in. इसीलिए अगर कोई एक शब्द मैं उसको वापिस करता हूँ और मैं दुख प्रकट करता हूँ और कोई भी हमारी निंदा किया है मैं उसका अभिनंदन करता हूँ, इसलिए हम उसकी शिकायत नहीं कर रहे, लेकिन बाकी सब लोगों की राय से अब राज्य के हित में इतना काम होगा और हमने जो भी निर्णय लिया है अभी सबको कोई मतलब नहीं है। हो गया, ये सबको क्या मतलब है? मतलब समझिए, सात पार्टियों, नौ पार्टियों ने मिलकर के तय किया है। हो गया सर। और ये नहीं थे, सब मिलकर के ने तय किए हैं और जो कुछ भी हो रहा इसलिए उसमें कोई दिक्कत नहीं, तो यही हो गया, हमने कह दिया, तो इसीलिए मैं अपनी बात समाप्त। जो माननीय सदस्यगण कह रहे हैं अगर कोई असंसदीय बात, सदन में दो ही चीज होती है, संसदीय और असंसदीय,
आपको अधिकार है, आप प्रोसीडिंग देख लीजिएगा, अगर कोई असंसदीय बात होगी आप निकाल दीजिए, सरकार को कोई एतराज नहीं। सदन की कार्यवाही 1 बजे अपराह्न तक स्थगित की जाती है। The statement that we heard from Nitish Kumar, that I take those words back. He had said earlier, if I've heard the sentiments of anyone, then I take back those words. This, remember, has come after a massive outrage. And what an opportunity missed, really. What an important issue of population control, of empowerment of women. And this is how the Chief Minister decided to put forth in the floor of the House. From Bihar, protests have broken out by the BJP in Delhi too. BJP Women Wing are protesting. Ram Kinkar continues to be with us. Ram, ye jo maafi mang liye, unhone apology kahi aur bola apne hum words wapis lete, kya uska kuch effect Delhi mein dikh raha hai, jahan pe Bharatiya Janata Party protest kar rahe hai, ya wo escalate karenge? Will they continue to protest in the national capital outside Bihar Bhavan? Go ahead, Ram. Pooja, despite apology of the CM, they are demanding his resignation. आप लोग, उन्होंने माफी तो मांग ली है, आप लोग प्रोटेस्ट फिर क्यों कर रहे हैं? माफी मांगने से आप मर्डर कर दो और सॉरी बोल दो, कितनी गलत बंद कमरे की बातें उन्होंने बाहर निकाली। ये कोई उनकी एक सीएम के मुंह से कितनी उनकी माफी मांगने का तो ये नया तरीका थोड़ी ना है। वो हमेशा गलतियां करते हैं और माफी मांगते हैं, इसीलिए अब की बार हम उनको बताना चाहते हैं कि वो बोलने से पहले अपने आप को सोचें कि क्या बोल रहे हैं। तो अब की बार उनकी माफी नहीं चलने वाली, अब की बार तो वो हम इस्तीफा उनका इस्तीफा देना ही पड़ेगा। यू लिसन दैट अपॉलॉजी इज नॉट सफिशिएंट, इट्स नॉट इनफ। माफी तो हो गई है, फिर भी आप लोगों का प्रोटेस्ट राजनीतिक बना रहे हैं क्या इस मामले को? इस मामले को बना के रखेंगे हम। नीतीश कुमार ने जो अभद्र शब्द बोले हैं महिलाओं के लिए, वो बहुत निंदनीय है, वो अच्छे नहीं है। महिलाओं को बहुत ठेस पहुंची है और महिलाओं ने अब आग लगाई है, अब जो चिंगारी लगी है इसको तो पार उतारेंगे। सो दे आर सेइंग दैट दे विल एस्केलेट दिस प्रोटेस्ट long ago, if and it is not the first time he spoke such kind of the word against the women, and that is why you can see in front of the Bihar Women Delhi BJP Women Wing are protesting here, and you can see that slogans. आप लोग जो protest है ये कब तक जारी रखेंगे? उन्होंने माफी तो मांग ली है। माफी मांगने से कोई काम नहीं चलता है, उनको इस्तीफा देना पड़ेगा। एक हमारे मोदी जी हैं जो बहनों की सुरक्षा के लिए शौचालय बनवा रहे हैं, उनकी सुरक्षा के लिए सिलेंडर दिलवा रहे हैं, और एक नीतीश जी है जो बहनों का अपमान कर रहे हैं। क्या एक तरफ विमेन को रिजर्वेशन मिल गया है और दूसरी तरफ इस तरह के बयान, वो भी ठीक विधानसभा से आ रहे हैं, इसके बारे में? इससे पता चलता है कि जो इतने बड़े बड़े शीर्ष नेतृत्व पे नेता बैठे हुए हैं, उन्हें 33% की रिजर्वेशन से बिल्कुल भी खुशी नहीं है, और वो इस तरीके की टिप्पणी करके महिलाओं को अपमानित करके उनको नीचा दिखाकर उनका मोटिवेशन जो है डाउन करना चाहते हैं। क्योंकि जिस तरीके का उन्होंने अपना विधानसभा में ये बयान दिया है, बिल्कुल ही निंदनीय है, और इस तरीके का बयान इतने उम्र दराज और इतने एक्सपीरियंस नेता के मुंह से शोभा नहीं देता, तो ये साफ पता चलता है कि वो 33% की रिजर्वेशन से बिल्कुल भी नाखुश है। ये प्रदर्शन आप लोगों का कब तक चलेगा? बिहार भवन के सामने आप लोग सैकड़ों की संख्या में यहाँ पर इकट्ठा है, कब तक चलेगा ये प्रदर्शन? उनका इस्तीफा नहीं आ जाता या उनकी माफी नहीं आ जाती। और यू कैन सी द पूजा दैट हाउ दे आर प्रोटेस्टिंग एंड गर्ल्स आर ऑल्सो हियर। आप लोग का जो विरोध है किस बात? So you can see how the protesters are here, and with the time they are increasing in their numbers, and Delhi BJP Women Wing also said that this protest will continue till the resignation of Bihar CM Nitish Kumar. On the other hand, if you see, the chairperson of NCW Rekha Sharma has clearly said that she will write a letter to Ram, the speaker. If you can speak, try and speak to more women. I want to know what the women are thinking about what they think was an important issue and the manner in which it was said by the Chief Minister. Go ahead. So we'll try. My camera person Ankit Singh will show you that how this protest is going on. And now I'm joining with the Women Wing President Richa Pandey. Ma'am, आप लोग का ये प्रोटेस्ट है कब तक चलेगा? ये आपने काफी जो है लिखा भी है,
देखिए नीतीश कुमार जी ने जो किया है ना, वो ऐसा लग रहा है कि वो मुख्यमंत्री कम और सेक्स गुरु ज्यादा बन गए हैं। वो ये भूल गए कि वो विधानसभा है। आरजेडी लीडर इज आल्सो स्पीकिंग, लेट्स लिसन। All right, Ram Kinkar continues to be with us. So remember, RJD trying to defend what Nitish Kumar has said. Ram, apologies for having interrupted you. Let's listen and go and back to you now. Go ahead and speak to more women around you. माफ नहीं करेंगी। इन्होंने विधानसभा को एक A rating के लिए एक flop picture बना दिया है। रेखा शर्मा जो कि NCW की चीफ हैं, उन्होंने कहा है कि दरअसल ये किसी बी ग्रेड की फिल्म का बयान लगता है और ऐसे में विधानसभा का इस्तेमाल किया जाना इस चीज को बोलते हुए, इसको आप कैसे देखते? बिल्कुल, इन्होंने नीतीश कुमार जी ने विधानसभा का इस्तेमाल अपने कद को गिराने के लिए जो किया है, ये इतिहास में अंकित हो गया है। बिहार की बहनों ने इन्हें कितनी बार वोट देकर जिस प्रकार से बार बार मुख्यमंत्री बनाया, और ये क्या कर रहे हैं? पहले ये भी बताएं कि ये जो इस दुनिया में आए हैं, इनके पिताजी ने किस प्रकार इन्हें पैदा किया है। विधानसभा की कार्रवाई से हटाने की भी बात रेखा शर्मा ने की है, तो आपको लगता है आप लोग भी ऐसी डिमांड करेंगे? आपको लगता है कि यहाँ दिल्ली में बैठकर इस्तीफे की मांग कर देने से इस्तीफा हो जाएगा? दिल्ली देश की राजधानी है, यहाँ से महिला जो आवाज उठाएगी वो पूरे देश में पहुँचेगी। और that they protest heavily whether in Patna or in Delhi, but it was remember the words that were chosen, and there have been from the opposition commenting and targeting Nitish Kumar have said that clearly a double meaning, derogatory in nature, and that it cannot be a part of a civilized society discourse. Bihar Deputy Minister has been meanwhile quick to defend Nitish Kumar. So Tejaswi Yadav defended him, but BJP Bihar Neta, specifically Giriraj Singh and others, ensured they used this opportunity to go all guns blazing against the JDU leader. जैसे सर वो लोग बोल रहे हैं कि इस तरह के आपत्तिजनक सदन में बयान नहीं, आपत्तिजनक सदन में बयान नहीं दिया। जी जी, हर आदमी जानता है अपने बाल बच्चा का शादी ब्याह करता है तो अपने वंश को बढ़ाने के लिए न करता है। तो मुख्यमंत्री जी ने कहा था इसमें कौन विवाद है, जिसको कुछ नहीं मिलता है उसको यही सब विवाद नजर आता है। एक तरह से जो भी मुख्यमंत्री जी का बयान आए जो सेक्स एजुकेशन के बारे में, और जब भी सेक्स एजुकेशन की बात की जाती है तो इसकी लोग जो है शर्माते हैं, तो उससे लोगों को बचना चाहिए। तो स्कूलों में पढ़ाई होती है, हमको लगता है अगर सेक्स एजुकेशन की अगर बात है, उनका कहने का मतलब आबादी कंट्रोल जो है क्या करना है, प्रैक्टिकली बात जो भी आती है उन्होंने अपना बात किया, तो इससे लोगों को गलत तरीका में नहीं लेना चाहिए, एतराज नहीं लेना, बट इट शुड नॉट टेकन एज अ सेक्स एजुकेशन। बीजेपी कौन सा इशू है जिस पर वो नहीं बोलते हैं? अब प्रधानमंत्री जी बोल दिए थे एक बार कि बेटी पढ़ाओ और बेटी पटाओ, तो बोलने के लिए भाषा में कभी कभी अंतर कुछ होता है तो लोग बवाल करते हैं। ये ठेठ भाषा में लोगों को समझाने की कोशिश की मुख्यमंत्री जी ने किया है, तो बवाल करें या जो करें वो अपना उनकी इच्छा। हम लोगों को शर्म आती है कि हमारे स्टेट का मुख्यमंत्री लोग बिहार से, और हमको लगता है कि प्रत्येक बिहारी को शर्म आ रही होगी आज कि उसका मुख्यमंत्री ऐसा अश्लील भाषा का प्रयोग करता है असेंबली में, इस तरह घटिया उसका ये बयान होता है, एकदम थर्ड क्लास गटर का जो बयान होता है वो बयान था नीतीश कुमार का। यह परिचायक है, हमको लगता है कि नीतीश कुमार दिमाग से ये लूज हो चुके हैं। बहुत आपत्तिजनक है, बिल्कुल मानसिक संतुलन नीतीश जी खो दिए हैं। जिस प्रकार से महिलाओं को लेकर बयान दिए हैं यह बिल्कुल अमर्यादित है, इसकी जितनी घोर निंदा की जाए वह कम होगा। और इनके पक्ष में तेजस्वी जी का बयान आना वह भी आपत्तिजनक है। नीतीश कुमार जी, अब आप मुख्यमंत्री पद पर रहने लायक नहीं हैं।
उनका बयान जो है वो बिल्कुल अभद्र जो कहिए अश्लील अशिष्ट अमर्यादित भाषा है वो, और इस प्रकार का जो उन्होंने बयान दिया है वो क्या दर्शाता है। इस बात को मैं कई दिनों से कह रहा हूँ और कई महीनों से आप मीडिया के साथी भी देख रहे हैं कि नीतीश बाबू शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं रह गए, और ये जो बयान उन्होंने दिया है ना इस बात की पुष्टि करता है। विधानसभा जो होती है एक बड़ी सेक्रेट जगह होती है, जिस तरीके से उन्होंने कहा है बिल्कुल ही एक वल्गर किस्म की लैंग्वेज थी। उसको वो कह सकते थे कि जब जितनी महिला ज़्यादा पढ़ेंगी वो अपने औलाद को कब पैदा करना वो वक्त तय करेंगे, मगर बजाय उसके इस तरह से बिल्कुल ही एक वल्गर तरीके से उन्होंने जिस तरीके से उसको डिस्क्राइब किया है अपने एक्शन से अपने अल्फाज से, ये बिल्कुल ही सही नहीं है। This, remember, is a reminder of the kind of discourse that our politicians, elected leaders, need to have specifically in public domain. The BJP women MLAs have surrounded Chief Minister's Nitish Kumar's car. The Chief Minister did not get down from his vehicle for at least a few seconds. He then came out and amid the outrage has said, "If I have hurt sentiments, I apologize for the remarks." This is the visual when he finally got down. There were, of course, media persons, but there were protests also that had broken out by the women, opposition women MLAs. And here's what he had said. So this is the visual right outside the State Assembly in Patna, in Bihar, where the Chief Minister of the state had arrived. But because there was so much outrage over the comments that he had made, remember the issue was very important and very serious. It was about empowered women, and it was also about population control that Bihar needs. But it was the choice of words, the vulgar gestures, the explicit graphic description on how that population can be controlled is what shocked many people, and specifically women leaders in Bihar. Aditya Vaibhav now joins me from Patna on the latest. Aditya, clearly we can see that in Patna this has become a huge issue, definitely political, because the Bharatiya Janata Party has been quick to jump in. What exactly happened when he arrived at the assembly, and what has the Chief Minister said to the outrage comment? Pooja, as far as Bihar Chief Minister Nitish Kumar is concerned, he technically took back the statement he gave the last day, and interestingly the statement was given not once but twice, but then he has categorically lambasted his own statements within the Bihar State Legislature campus, and he addressing media, first of all he apologized for the comments he actually made, but and then he went inside the house, and during the proceedings he technically said that he repents, he lambasts what exactly he said, but then the BJP and the opposition is not willing to relent apparently, Pooja, and they are demanding anything not less than short of his own resignation. So this is what has actually marred the entire proceedings of Bihar State Legislature today. And interesting to note here is the fact that despite tendering an unconditional apology, the Chief Minister of Bihar continues to stay at the crosshairs, Pooja. Me, Aditya, because what the Chief Minister said yesterday, remember, he was talking about pollution control and how empowered women can stop it. But the way he said it and what he explained was, many have called it cringeworthy, many have said outrageous, and that's not what an elected leader, a politician of the stature and experience of Nitish Kumar, should have been doing, and in the floor of the House, not at some random occasion. Bihar Chief Minister then landed himself in a controversy. So first, let's go across to what is happening right away on the ground. This is when he arrived. Women MLAs of course, other parties, including BJP in opposition, were quick and ready with their placards and posters outraging. Yeah.
today, and this was a consequence of the comments that Chief Minister had made. What had happened? Nitish Kumar decided to finally said, if I've hurt anyone's sentiments for what I've said, I apologize and I should not have made those comments. He also said he's ready to take back his words. This came 24 hours after his speech that was recorded in the assembly, where the remarks and the gestures did seem and sound very inappropriate for an elected leader and a chief minister to be speaking like that in the state assembly. While addressing the legislators, that included, remember, some women leaders as well who were sitting in the state assembly, Kumar went on to explain how women education contributes to population control. So the issue sounds fine. However, the manner in which he started to give explicit graphic description of how women can protect themselves from getting pregnant is what led to the outrage. Deputy Chief Minister Tejaswi Yadav, who's of course an alliance in Bihar, has insisted that the statement should be taken as sex education and should not be misquoted. अगर मेरी किसी बात को लेकर के तकलीफ हुई है तो मैं अपनी बात को वापस करता हूं और मैं अपनी निंदा करता हूं, मैं दुख प्रकट करता हूं कि मेरे किसी एक शब्द के चलते अगर किसी को तकलीफ हुई है तो हम आपने कहा मुख्यमंत्री शर्म करें, मैं न सिर्फ शर्म कर रहा हूं, मैं इसके लिए दुख प्रकट कर रहा हूं और अपनी सारी चीजों को वापस लेता हूं और मैं महिलाओं के पक्ष में है। So here's now what Nitish Kumar had said that led to this full-blown political showdown. पूरी चीज न है तो जो हम लोगों ने कहा कि अगर पढ़ लेगी लड़की और वो जब शादी होगा लड़का लड़की में तो जो पुरुष है वो तो रोज रात में जो सदिया होता है उसके साथ करता है ना, तो उसी में और पैदा हो जाता है और लड़की पढ़ लेती है तो हमको मालूम था कि वो करेगा ठीक है लेकिन अंतिम में भीतर मत घुसाओ, उसको बाहर कर दो। हाँ करता तो है तो उसी में आप समझ लीजिए। इसलिए अब सबको अगर पढ़वाएंगे तभी ना इसका होगा। अगर लड़की पढ़ जाएगी तो जानते हैं लड़का और लड़की का जो होता है शादी, तो लड़कवा तो रोज लड़किया के साथ रतवा में सुत्ता है और उसी समय लड़की जो है कहती है कि ठीक है रात में करो लेकिन अपना जो तुम, अरे सुनिए तो यही करके सुना लड़की सब अब सबको समझा रही है, जरा जान लीजिए लड़की सब सबको समझाती है कि अपने पति को नहीं चले ठीक है बैठिए ना फिर, अरे हम सबको याद के लिए करा रहे हैं कि इसी का देखिए ना अब कितना बढ़िया हो गया। अब जानते हैं लास्ट ईयर ही हो गया था, अब 4.3 से घटते घटते 2.9 और हम लोग तो इसी चक्कर में है कि 2 पर आ जाएगा तो सीधे सीधी और ना नीचे जाएगा, तो आप समझ लीजिए कि इसी बार अब 6 साल की उम्र तक की संख्या तक कितना खुशी की बात हो रही है। And know that we had to, of course, blur and mute some of the words, and you must have heard in the background someone saying, you're a chief minister, do not talk like that, do not use those words. He didn't seem to care. And amid all of this, imagine being a woman MLA sitting there in that assembly, and clearly there was a lot of anger that came out from the women MLAs and leaders. Here's what women MPs otherwise and MLAs have said. एक मुख्यमंत्री के पद पर हैं, असभ्य बात बोलते हैं, अशब्द का प्रयोग करते हैं, तो सठिया गया ना उनका दिमाग, मुख्यमंत्री रहने लायक नहीं। जैसे ही उन्होंने बोलना शुरू किया पूरा हाउस हतप्रभ हो गया और
अध्यक्ष जी ने मेरे ऑब्जेक्ट करने की कोशिश की, उन्होंने कहा कि माननीय मुख्यमंत्री जी इस तरह की भाषा का इस्तेमाल और शब्दों का इस्तेमाल आप ना करें इस सदन में, चूंकि आप हमारे अभिभावक है। बोले बैठो बैठो बता रहे हैं, बैठिए बता रहे हैं हम। किसको बोल रहे थे? सम्राट जी को। अच्छा। और बोलते हुए उसके बाद मैं उनके शुरुआती शब्द को सुनी, उसके बाद मैं बाहर आ गई। उम्र का ख्याल है, उम्र जब बढ़ता है तो कुछ कुछ होते रहता है। ये तो उम्र का ख्याल है, उम्र सलट गया है, उम्र नहीं है, अब इनका इस्तीफा दे देना चाहिए। वो जिस बात को कह रहे थे उसको और मर्यादित तरीके से कहा जा सकता था, लेकिन महिलाओं से संबंधित वो संवेदनहीन व्यक्ति है, महिलाओं के प्रति उनके नजर में कोई सम्मान नहीं है। आप बराबरी की बात करती हैं तो हर तरह के माहौल को, हर तरह की बातों को फेस करना पड़ता है, लेकिन व्यक्तिगत रूप से मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब आप संवैधानिक पद पे बैठे हुए हैं, आप किसी राज्य या देश के मुखिया हैं, तो बहुत सी बातों को सब लोग जानता है, उसके बावजूद भी उसको बोलना समाज में अच्छा नहीं माना जाता है। कुछ बातों से परहेज करना जरूरी है, और जिस तरीके से माननीय मुख्यमंत्री जी महिलाओं को मान सम्मान देते हैं, उनके विकास की बात करते हैं, वैसी परिस्थिति में सदन में खड़ा होकर के इस तरह का बात बोलना कहीं से उचित नहीं है। हर नेता को महिलाओं के लिए सम्मान से बोलना चाहिए, सम्मानित भाषा का प्रयोग करना चाहिए। बहुत ही गंभीर नेता हैं और मुझे लगता है वो खुद भी समझ रहे होंगे कि इस तरह की भाषा महिलाओं को दुखी करती है, हमारा मनोबल तोड़ती है। तो मुझे आशा है कि आगे से ऐसी भाषा का प्रयोग वो न करेंगे। महिलाएं समझती हैं, उनको अच्छी भाषा में भी और अपनी बात को एक सुसंकृत भाषा में भी किया जा सकता है। So there has been now a demand for action against Nitish Kumar. National Commission for Women has also stated that he needs to apologize, which he has now said, but more action should be taken. For now, there has been mentioned that the speaker must expunge the remarks at the earliest. That means it should not go in the written mentions of what Nitish Kumar had said. CW, on behalf of every woman of the country, is deeply concerned that the way he spoke was like a C-grade movie dialogue in the assembly, in front of women in the assembly, in front of everyone. And the worst was men sitting behind, they were also laughing. Speaker ne abhi tak expunge nahi kiye hain unke, aur aaj bhi wo media mein dikhaye ja rahe hain, baar baar repeat ho rahe hain unke dialogues. केवल माफी मांगना एक उसका उपाय नहीं है, स्पीकर को, बिहार असेंबली स्पीकर को उनके अगेंस्ट एक स्टेप लेना चाहिए, एक्सपंज करने चाहिए उनके डायलॉग। एक कौरवों ने जब द्रौपदी को भरी सभा में एक बार बेइज्जत किया था तो उसका क्या रिजल्ट था, वो एक पहला कदम था उनकी पूरी की पूरी कौरवों की जो सत्ता थी वो खत्म होने का। तो मुझे लगता है ये बिहार में पहला एक स्टेप है जो जिस तरह का उन्होंने ये गंदी अभद्र स्टेटमेंट दी है असेंबली में, उनका भी नाश निश्चित है। And now from Bihar, the protests have touched Delhi as well, because BJP, of course, has been quick to jump in. They've found this controversy on the platter. BJP protest currently at Bihar Bhavan in Delhi. And these are Delhi BJP women wing who are protesting and organizing this agitation. Let's go across to that. Ram Kinkar Singh is there on the location. Ram, what is the situation like? How many women are there? Are they all from BJP Women Wing? Or kis tarah ki slogan hearing wahan par ho rahi hai Delhi mein, Bihar Bhavan ke bahar? Pooja, hundreds of the women are here and they are protesting against the remark which is given by the Bihar CM Nitish Kumar. Right now you can see straight from the visuals how they are protesting and they are demanding the... Bring us these visuals. These are BJP leaders. Meanwhile, Nitish Kumar is speaking in the state assembly again. Listen in. So, if someone has a word, I will take it back and I will be sorry. And if anyone has our ninda, I will take it back and I will take it back. इसलिए हम उसके उसकी शिकायत नहीं कर रहे, लेकिन बाकी सब लोगों की राय से अब राज्य के हित में इतना काम होगा और हमने जो भी निर्णय लिया है अभी सबको कोई मतलब नहीं है। हो गया, ये सबको क्या मतलब है? मतलब समझिए, सात पार्टियों, नौ पार्टियों ने मिलकर के तय किया, हो गया सर। और ये नहीं थे, सब मिलकर के ने तय किए हैं और जो कुछ भी हो रहा, इसलिए उसमें कोई दिक्कत नहीं। तो यही हो गया, हमने कह दिया
तो इसीलिए मैं अपनी बात जो माननीय सदस्यगण कह रहे हैं, अगर कोई असंसदीय बात, सदन में दो ही चीज होती है, संसदीय और असंसदीय। आपको अधिकार है, आप प्रोसीडिंग देख लीजिएगा, अगर कोई असंसदीय बात होगी आप निकाल दीजिए, सरकार को कोई एतराज नहीं। सदन की कार्यवाही 1 बजे अपराह्न तक स्थगित की जाती है। The statement that we heard from Nitish Kumar, that I take those words back. He had said earlier, if I've heard the sentiments of anyone, then I take back those words. This, remember, has come after a massive outrage. And what an opportunity missed, really. What an important issue of population control, of empowerment of women. And this is how the Chief Minister decided to put forth in the floor of the House. From Bihar, protests have broken out by the BJP in Delhi too. BJP women wing are protesting. Ram Kinkar continues to be with us. Ram, ye jo maafi mang liye, unhone apology kahi aur bola apne hum words wapis lete, kya uska kuch effect Delhi mein dikh raha hai, jahan pe Bharatiya Janata Party protest kar rahe hai, ya wo escalate karenge? Will they continue to protest in the national capital outside Bihar Bhavan? Go ahead, Ram. Puja, despite apology of the CM, they are demanding his resignation. आप लोग, उन्होंने माफी तो मांग ली है, आप लोग प्रोटेस्ट फिर क्यों कर रहे हैं? माफी मांगने से आप मर्डर कर दो और सॉरी बोल दो। कितनी गलत बंद कमरे की बातें उन्होंने बाहर निकाली, ये कोई उनकी एक सीएम के मुंह से कितनी उनकी माफी मांगने का तो ये नया तरीका थोड़ी ना है। वो हमेशा गलतियां करते हैं और माफी मांगते हैं, इसीलिए अब की बार हम उनको बताना चाहते हैं कि वो बोलने से पहले अपने आप को सोचें कि क्या बोल रहे हैं। तो अब की बार उनकी माफी नहीं चलने वाली, अब की बार तो वो हम इस्तीफा उनका इस्तीफा देना ही पड़ेगा। यू लिसन दैट अपॉलॉजी इज नॉट सफिशिएंट, इट्स नॉट इनफ। माफी तो हो गई है, फिर भी आप लोगों का प्रोटेस्ट राजनीतिक बना रहे हैं क्या इस मामले को? इस मामले को बना के रखेंगे हम। नीतीश कुमार ने जो अभद्र शब्द बोले हैं महिलाओं के लिए, वो बहुत निंदनीय है, वो अच्छे नहीं है, महिलाओं को बहुत ठेस पहुंची है। और महिलाओं ने अब आग लगाई है, अब जो चिंगारी लगी है इसको तो पार उतारेंगे। सो दे आर सेइंग दैट दे विल एस्केलेट दिस प्रोटेस्ट लॉन्ग एगो इफ and it is not the first time he spoke such kind of the word against the women, and that is why you can see in front of the Bihar women, Delhi BJP women wing are protesting here, and you can see that slogans. aap log jo protest hai ye kab tak jari rakhenge? unhone maafi to mang li hai, maafi mangne se koi kaam nahi chalta hai, unko istifa dena padega. ek hamare modi ji hai jo behno ki suraksha ke liye shauchalay banwa rahe hain, उनकी सुरक्षा के लिए सिलेंडर दिलवा रहे हैं, और एक नीतीश जी है जो बहनों का अपमान कर रहे हैं। क्या एक तरफ विमेन को रिजर्वेशन मिल गया है और दूसरी तरफ इस तरह के बयान, वो भी ठीक विधानसभा से आ रहे हैं, इसके बारे में? इससे पता चलता है कि जो इतने बड़े बड़े शीर्ष नेतृत्व में नेता बैठे हुए हैं, उन्हें 33% की रिजर्वेशन से बिल्कुल भी खुशी नहीं है, और वो इस तरीके की टिप्पणी करके महिलाओं को अपमानित करके उनको नीचा दिखाकर उनका मोटिवेशन जो है डाउन करना चाहते हैं। क्योंकि जिस तरीके का उन्होंने अपना विधानसभा में ये बयान दिया है, बिल्कुल ही निंदनीय है। और इस तरीके का बयान इसने इतने उम्र दराज और इतने एक्सपीरियंस नेता के मुंह से शोभा नहीं देता, तो ये साफ पता चलता है कि वो 33% के रिजर्वेशन से बिल्कुल भी ना खुश है। ये प्रदर्शन आप लोगों का कब तक चलेगा? बिहार भवन के सामने आप लोग सैकड़ों की संख्या में यहाँ पर इकट्ठा है, कब तक चलेगा ये प्रदर्शन? उनका इस्तीफा नहीं आ जाता या उनकी माफी नहीं आ जाती। और you can see the puja that how they are protesting, and girls are also here. aap log ka jo virodh hai kis baat? sir, no idea. so you can see how the protesters are here, and with the time they are increasing in their numbers, and Delhi BJP women wing also said that this protest will continue till the resignation of Bihar CM Nitish Kumar. on the other hand, if you see the chairperson of NCW Rekha Sharma has clearly said that she will write a letter to Ram, the speaker. if you can speak to more women, I want to know what the women are thinking about what they think was an important issue and the manner in which it was said by the Chief Minister. Go ahead. So we'll try. So
My camera person Ankit Singh will show you that how these protests is going on. And now I'm joining with the Women Wing President Richa Pandey. Ma'am, आप लोग का ये प्रोटेस्ट है कब तक चलेगा ये? आपने काफी जो है लिखा भी है. देखिए नीतीश कुमार जी ने जो किया है ना, वो ऐसा लग रहा है कि वो मुख्यमंत्री कम और सेक्स गुरु ज्यादा बन गए हैं. वो ये भूल गए कि वो विधानसभा है. एंड आरजेडी लीडर इज आल्सो स्पीकिंग, लेट्स लिसन. All right, Ram Kinkar continues to be with us. So remember, RJD trying to defend what Nitish Kumar has said. Ram, apologies for having interrupted you. Let's listen and go and back to you now. Go ahead and speak to more women around you. माफ नहीं करेंगी. इन्होंने विधानसभा को एक A rating के लिए एक flop picture बना दिया है. रेखा शर्मा जो कि एनसीडब्ल्यू की चीफ है, उन्होंने कहा है कि दरअसल ये किसी बी ग्रेड की फिल्म का बयान लगता है और ऐसे में विधानसभा का इस्तेमाल किया जाना इस चीज को बोलते हुए, इसको आप कैसे देखते हैं? बिल्कुल, इन्होंने नीतीश कुमार जी ने विधानसभा का इस्तेमाल अपने कद को गिराने के लिए जो किया है, ये इतिहास में अंकित हो गया है. बिहार की बहनों ने इन्हें कितनी बार वोट देकर जिस प्रकार से बार बार मुख्यमंत्री बनाया, और ये क्या कर रहे हैं? पहले ये भी बताएं कि ये जो इस दुनिया में आए हैं, इनके पिताजी ने किस प्रकार इन्हें पैदा किया है. विधानसभा की कार्रवाई से हटाने की भी बात रेखा शर्मा ने की है, तो आपको लगता है आप लोग भी ऐसी डिमांड करेंगे? आपको लगता है कि यहाँ दिल्ली में बैठकर इस्तीफे की मांग कर देने से इस्तीफा हो जाएगा? दिल्ली देश की राजधानी है, यहाँ से महिला जो आवाज उठाएगी वो पूरे देश में पहुँचेगी. और that they protest heavily, whether in Patna or in Delhi, but it was, remember, the words that were chosen, and there have been from the opposition commenting and targeting Nitish Kumar have said that clearly had double meaning, derogatory in nature, and that it cannot be a part of a civilized society discourse. Bihar Deputy Minister has been meanwhile quick to defend Nitish Kumar. So Tejaswi Yadav defended him, but BJP Bihar Neta, specifically Giriraj Singh and others, ensured they use this opportunity to go all guns blazing against the JDU leader. जैसे सर वो लोग बोल रहे हैं कि इस तरह के आपत्तिजनक सदन में बयान नहीं, आपत्तिजनक सदन में बयान नहीं दिया. जी जी, हर आदमी जानता है अपने बाल बच्चा का शादी ब्याह करता है तो अपने बाल बच्चा का शादी ब्याह करता है तो अपने वंश को बढ़ाने के लिए न करता है. तो मुख्यमंत्री जी ने कहा था इसमें कौन विवाद है, जिसको कुछ नहीं मिलता है उसको यही सब विवाद नजर आता है. एक तरह से जो भी मुख्यमंत्री जी का बयान आए जो सेक्स एजुकेशन के बारे में, और जब भी सेक्स एजुकेशन की बात की जाती है तो इसकी लोग जो है शर्माते हैं, चकते हैं, तो उससे लोगों को बचना चाहिए. तो स्कूलों में पढ़ाई होती है. हमको लगता है अगर सेक्स एजुकेशन की अगर बात है, उनका कहने का मतलब आबादी कंट्रोल जो है क्या करना हो, प्रैक्टिकली बात जो भी आती है उन्होंने अपना बात किया, तो इससे लोगों को गलत तरीका में नहीं लेना चाहिए, एतराज नहीं लेना, बट इट शुड मोर टेकन एज अ सेक्स एजुकेशन. बीजेपी कौन सा इशू है जिस पर वो नहीं बोलते हैं? अब प्रधानमंत्री जी बोल दिए थे एक बार कि बेटी पढ़ाओ और बेटी पटाओ, तो बोलने के लिए भाषा में कभी कभी अंतर कुछ होता है तो लोग बवाल करते हैं. ये ठेठ भाषा में लोगों को समझाने की कोशिश की मुख्यमंत्री जी ने किया है, तो बवाल करें या जो करें वो अपना उनकी इच्छा. हम लोगों को शर्म आती है कि हमारे स्टेट का मुख्यमंत्री लोग बिहार से, और हमको लगता है कि प्रत्येक बिहारी को शर्म आ रही होगी आज कि उसका मुख्यमंत्री ऐसा अश्लील भाषा का प्रयोग करता है असेंबली में, इस तरह घटिया उसका ये बयान होता है, एकदम थर्ड क्लास गटर का जो बयान होता है वो बयान था नीतीश कुमार का. यह परिचायक है, हमको लगता है कि नीतीश कुमार दिमाग से ये लूज हो चुके हैं. बहुत आपत्तिजनक है, बिल्कुल मानसिक संतुलन नीतीश जी खो दिए हैं. जिस प्रकार से महिलाओं को लेकर बयान दिए हैं यह बिल्कुल अमर्यादित है. इसकी जितनी घोर निंदा की जाए
वह कम होगा। और इनके पक्ष में तेजस्वी जी का बयान आना वह भी आपत्तिजनक है। नीतीश कुमार जी, अब आप मुख्यमंत्री पद पर रहने लायक नहीं हैं। उनका बयान जो है वो बिल्कुल अभद्र, जो कहिए अश्लील, अशिष्ट, अमर्यादित भाषा है वो। और इस प्रकार का जो उन्होंने बयान दिया है वो क्या दर्शाता है? इस बात को मैं कई दिनों से कह रहा हूँ और कई महीनों से आप मीडिया के साथी भी देख रहे हैं कि नीतीश बाबू शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं रह गए। और ये जो बयान उन्होंने दिया है ना, इस बात की पुष्टि करता है। विधानसभा जो होती है एक बड़ी सेक्रेट जगह होती है, जिस तरीके से उन्होंने कहा है बिल्कुल ही एक वल्गर किस्म की लैंग्वेज थी। उसको वो कह सकते थे कि जब जितनी महिला ज़्यादा पढ़ेंगी वो अपने औलाद को कब पैदा करना वो तय करेंगे, मगर बजाय उसके इस तरह से बिल्कुल ही एक वल्गर तरीके से उन्होंने जिस तरीके से उसको डिस्क्राइब किया है अपने एक्शन से, अपने अल्फाज से, ये बिल्कुल ही सही नहीं है। This, remember, is a reminder of the kind of discourse that our politicians, elected leaders need to have specifically in public domain. The BJP women MLAs have surrounded Chief Minister's Nitish Kumar's car. The Chief Minister did not get down from his vehicle for at least a few seconds. He then came out and amid the outrage has said, "If I've hurt sentiments, I apologize for the remarks." This is the visual when he finally got down. There were, of course, media persons, but there were protests also that had broken out by the women, opposition women MLAs. And here's what he had said. So this is the visual right outside the State Assembly in Patna, in Bihar, where the Chief Minister of the state had arrived. But because there was so much outrage over the comments that he had made, remember the issue was very important and very serious. It was about empowered women, and it was also about population control that Bihar needs. But it was the choice of words, the vulgar gestures, the explicit graphic description on how that population can be controlled is what shocked many people, and specifically women leaders in Bihar. Aditya Vaibhav now joins me from Patna on the latest. Aditya, clearly we can see that in Patna this has become a huge issue, definitely political, because the Bharatiya Janata Party has been quick to jump in. What exactly happened when he arrived at the assembly, and what has the Chief Minister said to the outrage comment? Pooja, as far as Bihar Chief Minister Nitish Kumar is concerned, he technically took back the statement he gave the last day, and interestingly the statement was given not once but twice, but then he has categorically lambasted his own statements within the Bihar State Legislature campus, and he addressing media, first of all he apologized for the comments he actually made, but and then he went inside the house, and during the proceedings he technically said that he repents, he lambasts what exactly he said, but then the BJP and the opposition is not willing to relent, apparently, Pooja, and they are demanding anything not less than short of his own resignation. So this is what has actually marred the entire proceedings of Bihar State Legislature today. And interesting to note here is the fact that despite tendering an unconditional apology, the Chief Minister of Bihar continues to stay at the crosshairs. Pooja. Me, Aditya, because What the Chief Minister said yesterday, remember, he was talking about pollution control and how empowered women can stop it. But the way he said it and what he explained was, many have called it cringeworthy, many have said outrageous, and that's not what an elected leader, a politician of the stature and experience of Nitish Kumar, should have been doing, and in the floor of the House, not at some random occasion. Bihar Chief Minister then landed himself in a controversy. So first, let's go across to what is happening right away on the ground. This is when he arrived. Women MLAs of course, other parties, including BJP in opposition, were quick and ready with their placards and posters outraging. Oh,
day, and it was a this was a concert.